Hello everyone, I'm Dr. Shweta Amit-Bhandari. I welcome you all to this amazing session of ours, that is New Moon Ritual and Abundance Check. So today we are going to discuss all about it. So without wasting much of your time, we'll immediately start with it. First of all, I want to thank you all for participating in Vision Board session, which you gave very amazing response. I'll show you that is. Yes, this session which I took on 34th. So thank you so much for participating. बहुत सारे लोगों ने उनके images, उनके vision board के images मुझे send किए हैं. 279 लोगों ने उसको view किया है. Thank you so much. तो सारे लोगों ने उनके जो achievements है, जो last participant जिन्होंने पहले मेरे साथ ये workshop किया है, उन सब लोगों ने जो अपनी experience share किए हैं, उसके लिए thank you so much. I didn't even expected all this, but I am happy that I can add to everyone's knowledge. Thank you so much for being part of this beautiful journey. And today I am giving you one more tool, that is Abundance Check. It is a very beautiful technique and I hope you all will love it too. In this pandemic, we have lost a lot of things and gained a lot of things also. So like there was a lot of disturbance in health. We became more cautious about health. We are working for our better health also. Some way हमारे relationship affect हुए हैं, some way से हमारा work कोई ना कोई way से affect हुआ है, किसी का impact new ways उनको मिले हैं practice करने के, like online something and something we do are connecting online, so new ways of working मिले हैं, but उसके साथ साथ एक work का जो एक pattern था वो भी कहीं ना कहीं बिगड़ गया है. We are going through lots of ups and downs in form of money, right? किसी के debts बढ़ गए हैं तो किसी की investments and income बढ़ गई है. So there are variation. जैसे मैंने आपको ग्रुप में क्वेश्चन पूछा था कि 2021 आपके लिए कैसा था in regards to your financial status and now what are you expecting in this 2002? हम लोगों ने विजन बोर्ड वाले सेक्शन में काफी अलग अलग जोन्स में वर्क किया था, जिसमें से मुझे लगता है कि सबसे इम्पोर्टेंट सेक्शन मनी है, क्योंकि मनी हमारे बाकी सारे एस्पेक्ट को कोई ना कोई में अफेक्ट करता है, राइट? Beyond health, the second thing I feel is money. Money is like fuel to your life. यानी आपकी life का fuel सबसे important ingredient mark करता है, क्योंकि कुछ भी चीज करो हमको money उतना important है. हर चीज करने के लिए आज के दिन में आपको money लगने ही वाला है. Now tell me one thing. What comes to your mind when I speak of the word money, abundance, prosperity, celebration of money, divine money? जब मैं ये word बोलती हूँ, पैसे, भरपूरता, भारता, प्रोस्पेरिटी, मनी सेलिब्रेट करना या डिवाइन मनी, आपके दिमाग में इसको लेके क्या छवि आती है या क्या वर्ड्स आते हैं, क्या इमेजेस रिफ्लेक्ट होते हैं? एक बताइए चैट बॉक्स में. यस, एनर्जी, नाइस, डिवाइन, लक्ष्मी, यस, मनी, बंडल्स ऑफ मनी, राइट, ओके. सो लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ वर्ड्स आर रिफ्लेक्टिंग. द मेन थिंग इज द question why I am asking is, whenever we talk about money, we are just not talking about a paper, right? We are talking something beyond this. If you want to find the secret of universe, think in terms of energy, frequency and vibration. Nikola Tesla ne ye bola tha, the inventor which we all know and love. So इन्होंने ये बताया था कि कोई भी चीज को स्टोर करना है तो आप इन टर्म्स में सोचिए, एनर्जी के, फ्रीक्वेंसी के, वाइब्रेशन के. टुडे वी आर गोइंग टू डू सेम विद मनी. क्योंकि क्या होता है, प्रैक्टिकल वर्ल्ड में कॉन्शियस लेवल पे अगर हम मनी को एज इन टर्म्स ऑफ पेपर लेंगे ना, तो इट वुड बी बिकमिंग वेरी डिफिकल्ट कि हम लोग एक कुछ अमाउंट हमारे चेक में लिखे एंड प्रैक्टिकली वो होगा नहीं होगा, उसी सोच में हम लोग अटक जाएंगे. बट अगर हम लोग उसको एनर्जी, फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन के फॉर्म में सोचते हैं, तो इनडायरेक्टली वो आपको इजी लगेगा टू अचीव, टू मैनिफेस्ट एंड टू अट्रैक्ट, है ना? तो दिस इज वी आर गोइंग टू वर्क फॉर टुडे. मनी का सिंपल और सबसे इजी डेफिनेशन है एनर्जी एक्सचेंज इन फॉर्म ऑफ वैल्यू. यानी अगर आप किसी की लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड करते हो, तो वो एक्सचेंज में आपको एक एनर्जी देगा इन फॉर्म ऑफ मनी, राइट? आप किसी एग्जाम्पल जॉब पे जाते हो तो आप कुछ सर्विसेज देते हो, आप टीचिंग के जॉब पे जाते हो, आप सिखाते हो, तो एक्सचेंज में मनी मिलता है. आप इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, उन सबको मनी क्यों देते हो? क्योंकि वो आपको एक एक्सचेंज में वैल्यू देते हैं, सर्विस देते हैं, राइट? तो यही बात मनी की है. मनी इज एनर्जी एक्सचेंज. यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है एनर्जी, राइट? इसीलिए और इससे बेटर, जैसे पूरे इंडिया में हमारा सबसे बड़ा फेस्टिवल है दिवाली, राइट? टू सेलिब्रेट मनी, वी
जस्ट नॉट थिंक मनी इन सेंस ऑफ अ पेपर. हम लोगों का जैसे वेस्टर्न कल्चर में ये चीज एक्सप्लेन करनी पड़ती है वैल्यू मनी, बट हियर वी जस्ट नॉट वैल्यू बट वी प्रे फॉर मनी, राइट. हम लोग उसको एक गॉड गॉड के फॉर्म में लेते हैं. सो डेफिनेटली इट इज बियॉन्ड व्हाट आई से एनर्जी, इट इज लाइक डिवाइन फॉर अस, राइट. नाउ व्हाई वी आर डूइंग दिस रिचुअल ऑन दिस न्यू मून, न्यू मून इतना इम्पोर्टेंट क्यों है और आज ही ये टाइम स्लॉट में हम लोग क्यों कर रहे हैं ये रिचुअल? बिकॉज न्यू मून, जैसे हम लोग बोलते हैं ना काली अंधेरी रात के बाद उजाला, तो व्हेनेवर देयर इज अ न्यू मून यानी अमावस्या, तो मून थोड़ा सा उसकी एनर्जी में डाउन होता है, बट जैसे जैसे मून अपनी वापस से शेप को रिगेन करता है, तो ऐसा बोलते हैं जैसे कोई भी सीड आप ये टाइम पे प्लांट करते हो तो जैसे ट्री ग्रो होता है ना, सिमिलरली आपका मनी भी वो मून के साथ ग्रो होता है, अपना शेप लेता है. तो मून के अपने अपने फेजेस रहते हैं. अगर आपको कोई भी चीज नई प्लांट करनी है, इंटेंशन प्लांट करना है, तो प्लांट इट टुडे ऑन द न्यू मून, ताकि जैसे जैसे मून बड़ा होता है वैसे वैसे आपका वो इंटेंशन पूरा होगा, राइट. और वही अगर आपको कुछ चीजें छोड़नी है, अनवांटेड हैबिट्स, आपके कोई इमोशंस कुछ भी, तो आप उनके बारे में मैनिफेस्टेशन फुल मून डे पे कीजिए, ताकि जैसे जैसे मून छोटा होगा वैसे वैसे वो आपकी चीजें लिबरेट होगी विद मून, बिकॉज वी आर इन सम वे कनेक्टेड टू मून बिकॉज इट इज द क्लोजेस्ट प्लैनेट टू अर्थ. तो जैसे ग्रेविटेशन फोर्स हमको अर्थ को अफेक्ट करता है, सिमिलरली मून का भी एक फोर्स हमको अफेक्ट करता है. जैसे मून के एलिमेंट है अर्थ, सॉरी वॉटर एलिमेंट है मून का, राइट. तो जैसे आपने देखा होगा जब मून के फेजेस चेंज होते हैं तो सी के वॉटर में भी चेंज आते हैं, जबकि सी वॉटर इज अ वास्ट वॉटर बॉडी. तो वैसे ही सिमिलरली हमारा बॉडी भी 60% वाटर का बना हुआ है. तो जैसे अर्थ पे इफेक्ट आता है मून फेजेस का, सिमिलरली हमारे बॉडी पे कुछ ना कुछ इफेक्ट आता है वाटर का, सॉरी मून का. तो दैट ऑल्सो प्लेज अ इम्पॉर्टेंट रोल. अगर आपने देखा होगा कि बहुत बार आपके इमोशन फीलिंग्स में चेंज आते हैं, सम पीपल फील इरिटेटेड, सम पीपल फील हैप्पी, और अलग अलग चीजें आती है. इसीलिए एस्ट्रोलॉजी में मून को कारक बोलते हैं, राइट. तो इसीलिए मैंने बोला कि मून अलग अलग सिस्टम को अफेक्ट करता है, नॉट जस्ट योर बॉडी बट ऑल्सो योर माइंड, योर इमोशंस, योर फीलिंग, योर वाइब्रेशन. और वही चीज पे हम लोग आज वर्क कर रहे हैं, राइट. सेकेंडली एक थ्योरी ये भी बोलती है एनर्जी एक्सचेंज विद मदर मदर अर्थ, यानी आप मदर अर्थ की एनर्जी एक्सट्रैक्ट करके भी आपके मैनिफेस्टेशन को आज पूरा कर सकते हो. यानी क्या, जैसे अर्थ है और बाजू में मून है, तो वी आर इन मिडल, तो अर्थ अपने ग्रेविटेशन फोर्स से खींचता है, मून अपने एनर्जी से हमको खींचता है और स्टेबल रखता है. अगर आप स्पिरिचुअल हो तो आप जानते होंगे कि देयर आर 7 चक्रा इन आवर बॉडी, तो उसमें से जो ऊपर के चक्र फॉर 7 चक्र है जिसपे तो हम लोग शारीरिक वर्क कर सकते हैं, बट बेसिकली 6 चक्रों में से जो नीचे के 3 चक्र है दैट आर रिलेटेड टू आर मटेरियलिस्टिक बॉडी. तो जब मून का एनर्जी हम पे वर्क नहीं कर रहा है, यानी न्यू मून डे पे अमावस्या पे इट इज वीकर, एट दैट टाइम वी कैन कनेक्ट इजीली टू मदर अर्थ, और मदर अर्थ इज अ रिफ्लेक्शन और कैन हेल्प अस टू अचीव आवर मटेरियलिस्टिक गोल. हमारे जो मटेरियलिस्टिक गोल है वो अचीव करने को हमको मदर अर्थ बहुत अच्छे से हेल्प कर सकती है हमारे लोअर 3 चक्र से, राइट. तो इस दिन हम लोग एनर्जी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं मदर अर्थ के साथ. तो इसीलिए मटेरियलिस्टिक गोल आप अचीव कर सकते हो मदर अर्थ की एनर्जी को यूज करके. जैसे मैंने आपको बोला वी आर टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ एनर्जी फ्रीक्वेंसी एंड वाइब्रेशन, जो निकोलस टेस्ला ने बोला था, राइट. इसीलिए हम मनी को बियॉन्ड पेपर कंसिडर करते हैं, बियॉन्ड एनर्जी वी कैन कंसिडर इट एज डिवाइन. इसीलिए वी प्रे फॉर इट, ब्लेस फॉर इट, वी रिस्पेक्ट इट. सिमिलरली हम लोग जब लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में बात करते हैं, जो कि हम लोग ये चेक को किस वे में यूज करेंगे, तो अट्रैक्शन यानी क्या, जैसे फॉर एग्जाम्पल वी ऑल आर मेड अप ऑफ एनर्जी, बट हम लोग कॉन्स्टेंटली कोई ना कोई सिलेक्शन करते रहते हैं, राइट. फॉर एग्जाम्पल लीजिए दो शॉप आजू बाजू है, सेम चीजें बेच रहे हैं, बट यूजुअली वी लैंड अप टेकिंग सेम थिंग्स फ्रॉम द सेम शॉप, फ्रॉम द सेम पर्सन. ऐसा क्यों होता है आपको समझ में आया? क्योंकि आपकी एनर्जी एक्सचेंज उस पर्सन के साथ शायद ज्यादा है, वो प्लेस के साथ शायद ज्यादा है. इसीलिए वी आर कॉन्स्टेंटली इंटरेक्टिंग विद नॉट पर्सन बट ऑल्सो विद देयर एनर्जी, राइट. इसीलिए ये वाइब्रेशन थ्योरी, एनर्जी थ्योरी विल हेल्प अस टू एक्सप्लोर दिस डिफरेंट फैक्टर. इवन यू से इज इट रियल दैट वी ऑल आर मेड अप ऑफ एनर्जी, इवन इट इज प्रूव्ड इन कैरेलियन फोटोग्राफी. ये हाथ का एक फोटोग्राफी, इवन आवर बॉडी का, इट शोज इट रिफ्लेक्ट, it is constantly reflecting vibrations, energy, frequencies out of our body and that are constantly attracting same kind of vibrations.
दैट इज लॉ ऑफ अट्रैक्शन, राइट? लॉ ऑफ अट्रैक्शन वही तो बोलता है कि वट एवर यू थिंक अबाउट, वट एवर यू फील, वट एवर योर इमोशन आर, यू आर गोइंग टू अट्रैक्ट सेम दैट थिंग्स इन टू योर लाइफ, राइट? दैट इज लॉ ऑफ अट्रैक्शन. लाइफ अट्रैक्ट लाइफ, है ना? The key to success, because they are saying that if you feel in form of abundance, you are going to attract abundance. If you are going to feel and are talking about need and poverty, you are going to attract more of that. So today we are going to use all the tools to attract our desired money, right? So we are going to work on manifestation tools. जिसमें से एक manifestation tool हमने पहले किया था, that was vision board. तो मैनिफेस्ट आर गोल, मैनिफेस्टेशन यानी पूरा करना. तो हमारे गोल पूरा करने के लिए हमने विजन गोल यूज किया था. सेकंड टूल इज टुडे वी आर एक्सप्लोरिंग अबाउट अबंडेंस चेक, है ना? कि अबंडेंस चेक को हम लोग कैसे यूटिलाइज करेंगे टू मैनिफेस्ट आर मनी गोल. अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा, यू आर फर्स्ट टाइम अ जॉइनर, तो आप जाके मेरे चैनल है यूट्यूब पे माइंडफुलनेस बाय डॉक्टर श्वेता, उस पे जाके आप विजन बोर्ड का वो पूरा वीडियो देख सकते हो. यू कैन मेक योर विजन बोर्ड even today. So do watch it. It will help you to explore new ideas about your life. So what is abundance? Hai na? Ye, coins and money beyond this, and how can we work about it? How will we write those checks for us? So and does those checks work for us? Ye checks hamare liye kaam karegi kya sachi mein, aur kis way mein kaam karegi? So iska ek powerful tarika hai jo ki Jack Canfield ne मूवी द सीक्रेट में सिखाया, द पावर ऑफ विजुअलाइजेशन. यानी आप ये चेक को एग्जिस्टेंस में कैसे ला सकते हो? आई वॉन्ट यू टू सी दैट मूवी, दैट क्लिप ऑफ दैट पर्टिकुलर पर्सन, क्योंकि उससे क्या होगा ना, आपको समझ में आएगा कि कैसे हाँ आप लोग भी ये चीजों को मैनिफेस्ट कर सकते हो, कितने ब्यूटिफुली ये चीजें आपके लिए भी वर्क करेगी. सो जस्ट गो थ्रू दिस वीडियो, इट्स अ शॉर्ट क्लिप ऑफ फाइव सपोज 1.5 या 2 मिनट्स. जस्ट गो थ्रू इट and we'll work on it later. Just see every detail of it. Whatever he says will help you to manifest your goals also. वो किस तरीके से सोच रहा है, उसने वो एनर्जी को किस वे में अट्रैक्ट किया, चेक को किस वे में यूज किया, और बाद में उसके साथ उसने क्या वर्किंग की. जस्ट गो थ्रू ऑल ऑफ दैट. तब उन्होंने कहा था, तुम अपने लिए अपनी उम्मीद से बड़ा कोई मुकाम तय करो और मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि तुम उस मुकाम को किस तरह हासिल कर सकते हो. उन दिनों मैं साल में तकरीबन $8,000 कमाया करता था. पता नहीं क्यों मैं एक ऐसी रकम चाहता था जो कुछ ठोस हो. तो मैंने कहा मैं साल में $1,00,000 कमाना चाहता हूँ. मैं नहीं जानता था कि ये कैसे होगा, ना तो कोई प्लान था ना ही कोई जरिया, मगर मैंने कहा मैं ये मानूंगा कि मुझे इस पर यकीन है, मैं यही मानूंगा कि ये सच है, सृष्टि पर छोड़ दूंगा. और मैंने यही किया. और उन्होंने मुझे एक बात सिखाई थी कि मैं आंखें बंद करके ये तसव्वुर करूं कि मुझे सचमुच अपनी मंजिल मिल गई है. तो मैंने $1,00,000 का एक नोट बनाकर उसे कमरे की छत पर चिपका दिया, और सुबह उठते ही मेरी नज़र उस नोट पर पड़ती और वो मुझे याद दिलाता कि यही मेरा मुकाम है. और फिर मैं आंखें बंद करके तसव्वुर करता कि मैं सालाना $1,00,000 कमा रहा हूँ. तो दिलचस्प बात यह है कि 30 दिनों तक कुछ खास नहीं हुआ, ना तो कोई ज़बरदस्त प्लान ही सूझा, ना ही कोई मुझे ज़्यादा पैसे दे रहा था. और इस $1,00,000 वाले आइडिया के 4 हफ्ते बाद अचानक एक दिन जब मैं नहा रहा था तभी ये बात मेरे दिमाग में आई. मैंने एक किताब लिखी थी. मैंने सोचा अगर मैं 25 सेंट के हिसाब से 400,000 किताबें बेचता हूँ तो $1,00,000 तो हो जाएंगे. अब किताब तो थी मगर ये ख्याल कभी नहीं आया. और मेरे ख्याल से एक रहस्य ये भी है कि जब प्रेरणा मिले तो उस पर विश्वास करो और अमल करो. मैं नहीं जानता था ये कैसे होगा, कैसे किताब की 400,000 प्रतियां बेचूंगा, कभी किया ही नहीं था. और फिर मेरी नजर सुपरमार्केट में नेशनल इंक्वायरर पर पड़ी. मैंने उसे हजारों बार देखा होगा मगर कहीं छिपा सा था, और अचानक ही उछल कर सामने आ गया. और मैंने सोचा वाह, अगर लोगों को मेरी किताब का पता चल जाए तो 400,000 प्रतियां तो देखते देखते बिक जाएंगी. उसके 6 हफ्ते बाद मैंने हंटर कॉलेज में एक लेक्चर दिया जहां 600 टीचर्स थे. वहीं एक मोहतरमा मुझसे मिली. लेक्चर बहुत अच्छा था, आपका इंटरव्यू लेना चाहती हूँ, ये मेरा कार्ड है. आप किसके लिए लिखती हैं? मैं फ्रीलांसर हूँ मगर मेरे आर्टिकल्स नेशनल इंक्वायरर में भी छपते हैं. मेरे दिमाग में मानो घंटियां बजने लगी, टन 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 टन. मैंने कहा ये तो बात बन गई. तो वो आर्टिकल छपा और किताबों की बिक्री शुरू हो गई. असल बात यह है कि मैं इन सारी चीजों को अपनी जिंदगी में आकर्षित कर रहा था, जिसमें ये मोहतरमा भी थी. बहरहाल
कहानी का सारांश ये है कि उस साल मैं पूरा $1,00,000 तो नहीं बना पाया, मैंने $92,327 बनाए। आपको क्या लगता है हम कहने लगे कि ये रहस्य काम नहीं करता? नहीं, हमने कहा ये तो कमाल का है। मेरी पत्नी ने पूछा इससे $1,00,000 बनते हैं तो क्या 1,000,000 भी बन सकते हैं? मैंने कहा पता नहीं, लगता तो है, कोशिश करके देखते हैं। मेरे पब्लिशर ने मेरी पहली किताब चिकन सूप फॉर द सोल के लिए एक चेक लिखा, वो रॉयल्टी चेक था। उसने दस्तखत में एक मुस्कुराता चेहरा बनाया क्योंकि उसने तब तक 1,000,000 का चेक नहीं बनाया था। और इसलिए मैं अपने तजुर्बे से जानता हूँ, क्योंकि मैं इसे आजमाना चाहता था क्या रहस्य वाकई काम करता है, और हमने आजमाया, ये वाकई काम करता है, और आज मेरी जिंदगी का हर एक दिन उसी की देन है। मैं उस सब द टाइम है ना, ये सारे वीडियो या जैक एंड टीवी का स्पेशली ये इज अ फेमस ऑथर, इनकी बुक थी चिकन सूप फॉर द सोल, और उसके बाद द सक्सेस प्रिंसिपल, और ऐसी काफी सारी सेल्फ हेल्प मोटिवेशनल बुक इन्होंने लिखी है कि आप विजुअलाइजेशन प्रोसेस या लॉ ऑफ अट्रैक्शन को कैसे यूज कर सकते हो प्रॉस्पेरिटी के लिए, राइट? तो ऐसे सारे वीडियो देखने के बाद ना एक मोटिवेशन मिलता है कि ना वी विल ऑल्सो वर्क ऑन इट। आपने अगर देखा, इन्होंने सिर्फ वो नोट नहीं लिखा, इन्होंने उसके ऊपर वर्क किया, सोचा, इंट्रोस्पेक्ट किया, जो अपॉर्चुनिटी आई उस पर काम भी किया। सो इट इज नॉट जस्ट अबाउट राइटिंग चेक, बट राइटिंग चेक आपको अश्योर कराता है, आपका रास्ता ईजी बनाता है, राइट? सो दिस वॉज द प्रोसेस ऑफ विजुअलाइजेशन, जो आप भी करिए अपने चेक के साथ। नेक्स्ट इज वॉट आई वॉज टेलिंग एंड वॉट यू डिड, यू आर अ लिविंग मैग्नेट, यानी आप अपने आप को एक मैग्नेट के जैसा कंसिडर कीजिए। जैसे हमारे दो मन है, कॉन्शियस एंड सबकॉन्शियस, जैसे कॉन्शियसली अभी आप मेरी सारी बातें सुन रहे, बट सबकॉन्शियसली ऑल योर सिस्टम्स आर वर्किंग, राइट? वैसे ही कॉन्शियसली हम बहुत सारे डिसीजन लेते हैं, एंड हम लोग वो डिसीजन कब लेते हैं, क्योंकि उसके एक्सपीरियंसेस, बिजनेस आइडियाज हमारे सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर है, इसीलिए हम लोग डिसीजन लेते हैं, राइट? तो ये सबकॉन्शियस माइंड की हमारी जो बिलीफ आइडियाज थॉट्स, ये जो है ना, वो कहीं ना कहीं हमको कॉन्स्टेंटली अफेक्ट करती रहती है हमारे चॉइसेस में, डिसीजन में, हम लोग क्या अट्रैक्ट करेंगे क्या नहीं। तो ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन या ये चेक लिखना, उसको बार बार देखना या उसके लिए विजुअलाइजेशन करना, वर्किंग करना, ये कहीं ना कहीं आप सारा प्रोसेसिंग मेहनत आप सबकॉन्शियस माइंड पे एंड कॉन्शियस माइंड पे कर रहे हो, तो इट इज गोइंग टू अकर। तो कॉन्स्टेंटली अगर आप सबकॉन्शियस माइंड को वो चेक दिखा के क्वेश्चन करते हो कि ये मैं कैसे अचीव करूंगी, या कैसे मैं ये एडअप करूँ मेरे लाइफ को, या व्हाट कैन आई डू, व्हाट आर द थ्री गोल्स आई एम गोइंग टू डू टुडे, तो इमीडिएटली आपको सबकॉन्शियस माइंड उसके स्ट्रेंथ के हिसाब से आंसर देगा, एंड देन यू विल वर्क ऑन इट एंड यू विल डेफिनेटली अचीव योर रिजल्ट। सो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इज व्हाट डू यू वॉन्ट, व्हाट डू यू एग्जैक्टली वॉन्ट, व्हाट अमाउंट डू यू वॉन्ट टू मैनिफेस्ट टूडे, आप आज क्या अमाउंट मैनिफेस्ट करना चाहते हो ये टेक्निक के साथ। एक स्पेसिफिक अमाउंट बनाइए, अगर आपको स्पेसिफिक अमाउंट नहीं पता है तो भी आप पेड इन फुल लिख सकते, इवन इफ यू आर हाउस वाइफ, स्टिल यू कैन राइट अ स्पेसिफिक चेक, यू कैन वर्क ऑन योर सेल्फ। प्लीज डू नॉट राइट चेक फॉर एनी अदर पर्सन इन योर होम, बिकॉज आपकी एनर्जी आपके लिए काम करेगी, राइट? आपके बेटरमेंट के लिए काम करेगी, हाँ, ब्लेस कर सकती है चेक को, बट ये सारी मैनिफेस्टेशन टेक्निक आप सिर्फ खुद के लिए ट्राई कीजिए। वेन यू वर्क अपॉन योर सेल्फ, इनडायरेक्टली यू आर वर्किंग ऑन एवरी वन एल्स, सो यू हैव राइट्स ओवर योर सेल्फ, सो वर्क ऑन योर सेल्फ फर्स्ट। सो व्हाट डू यू एग्जैक्टली वॉन्ट, क्लैरिटी इज पावर, मैं बोलती हूँ, क्योंकि अल्टीमेट रिजल्ट क्या है तुम्हारा, बी स्पेसिफिक एग्जैक्टली क्या चाहिए। रिच पीपल सोचते हैं 3 generations का, और वही पुअर पीपल सोचते हैं सैटरडे नाइट का, राइट? तो आपकी रेंज कहाँ तक की है, आई विल सजेस्ट कि हम लोग न्यू मून रिचुअल कर रहे हैं, यू प्लान फॉर दिस वेरी मंथ, आप ये मंथ में क्या अचीव करना चाहते हैं। बट ऐसा अगर आप बियॉन्ड सोच सकते हो, आपका प्रॉफिट कुछ जो हम लोग बोलते हैं ना एवरेज प्रॉफिट ईयरली गिनते हो आप, तो आप ईयरली भी सोच सकते हो, बट मेन मोटिव आज का जो हमारा अबंडेंस चेक लिखने का है, तो डू ट्राई टू मेक अ चेक फॉर दिस मंथ, तो आप एग्जैक्टली क्या अमाउंट इस मंथ में मैनिफेस्ट करना चाहते हो। देन व्हाई, पर्पस, आपको क्यों चाहिए ये, व्हाई आई नीड टू अचीव दिस आउटकम, व्हाई, व्हाट द पर्पस, इमोशनल क्यों, क्योंकि ये आपको एक टाइप का, मतलब आप ये पैसे अपनी फैमिली पे लगाना चाहते हो, खुद पे लगाना चाहते हो, आपके गोल्स कुछ और भी है, जैसे गाड़ी लेनी है, मोबाइल लेना है, या घर लेना है, आप उसके लिए लगाना चाहते हो, तो योर पर्पस विल हेल्प यू और गिव यू दैट इमोशनल जूस विच विल हेल्प यू टू सस्टेन थ्रू द ऑल द एडवर्सिटीज, यानी जब आप ये
करोगे मैनिफेस्टेशन तो आपके पास अपने आप से कोई रास्ते निकल के आएंगे, अपॉर्चुनिटीज आएगी, तो उस पर जो मेहनत करनी पड़ेगी ना, तभी ये इमोशनल जूस आपको हेल्प करेगा ट्रैक पे रहने के लिए, वर्क करने के लिए, आपको याद दिलाएगा कि आपको इस पर वर्क करना है क्योंकि आपको ये चीज करनी है। तो आपका वाई बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। जैसे मैंने बोला कि किसी का वाई हो सकता है डेट देना, किसी का वाई हो सकता है कि उसको सेल्स इंक्रीज करना है, किसी को घर लेनी है, किसी को गाड़ी लेनी है। सो व्हाट इज योर वाई, व्हाई डू यू वांट दिस अमाउंट ऑफ मनी। देखिए हम सब लोग एक एनर्जी है, वी आर कॉन्स्टेंटली लिबरेटिंग वाइब्रेशंस आउट ऑफ आवर सेल्फ, देखा हम लोगों ने। फिर आप सोचिए खुद को एक रेडियो की जैसा, या जैसे मुझे कोई रेडियो पे सॉन्ग सुनना है तो आप हम लोग क्या करेंगे, एक रेडियो फ्रीक्वेंसी को ट्यून करेंगे, जो फ्रीक्वेंसी को ट्यून करेंगे वही सॉन्ग आप सुन पाओगे, राइट। तो वैसे ही आप अपनी बॉडी को स्पेसिफिक वाइब्रेशन से अगर ट्यून करते हो, ना ऊपर ना नीचे, तो वो वाइब्रेशन की चीजें आप अट्रैक्ट कर पाओगे। एवरीथिंग इज एनर्जी, इवन दैट मनी इज एनर्जी, इवन दैट पर्सन वर्किंग और गोना गिव यू मनी इज ऑल्सो एनर्जी। तो आप यहाँ पे कॉन्स्टेंटली वाइब्रेशन मनी के बारे में अच्छे दे रहे हो, गोल्स अच्छे डिजाइन कर रहे हो, इनडायरेक्टली यू आर सेटिंग योर वाइब्रेशन, है ना। तो आप उस स्पेसिफिक एनर्जी पे सेट करते हो तो अपने आप से वो टाइम पे आपको वो चीज मिलेगी, राइट। तो आपकी वाइब्रेशन अभी किस चीज को मीट कर रहे हैं, दैट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट। तो पर्पस हेल्प करेगा आपके वाइब्रेशन को सेट करने के लिए, आपके वाइब्रेशन को स्ट्रांग बनाने के लिए, इम्पैक्टफुल बनाने के लिए। पर्पस इज मोर पावरफुल देन द ऑब्जेक्ट, यानी आप समझिए बो एंड एरो का गेम देखा है आपने, आपको पता है कहाँ पे आपका टारगेट है, बट जब तक आप वो बो को सॉरी एरो को पीछे बो के वायर नहीं खींचोगे, वो एक्सपेक्टिंग एनर्जी उसको नहीं दोगे, तो वो कैसे जाके उसके ऑब्जेक्ट पे या टारगेट पे जाके लगेगा। तो दैट एनर्जी इज नथिंग बट योर वाई, वाई डू यू वांट दिस स्पेसिफिक मनी, आपको ये अमाउंट क्यों मैनिफेस्ट करनी है। एंड थर्ड इज हाउ, हाउ इज गोइंग टू चेंज, है ना। आप पहले जो जमाने के लोग थे बैलगाड़ी में चलते थे, आप आज कार में चलते हो, क्यों, क्योंकि उतना एडवांस सिस्टम हो गया है, इट इज मोर इजी फास्ट, है ना। वैसे ही आज से आज के 24 आवर्स और कल के 24 आवर्स में डिफरेंस होगा, नए लोग आपको मिलेंगे, नए कॉन्टैक्ट मिलेंगे, माइट बी आज का जो आपका काम है वो कल एक अलग वे में इजीली बन सकता है। सो ये जो हाउ है यानी प्लान ऑफ एक्शन इज गोइंग टू ऑलवेज चेंज डिपेंडिंग अपॉन कि आपका सर्कमस्टेंस क्या है। तो कॉन्स्टेंटली आस्क योरसेल्फ गुड क्वेश्चंस और आपके प्लान्स को चेंज करते रहिए। अगर आपका व्हाट एंड व्हाई क्लियर है ना, तो आप एक बड़ा मैसिव एक्शन प्लान भी बना सकते हो, यानी आप ईयरली गोल बना सकते हो, 5 ईयरली आप बड़े बड़े प्रोजेक्ट पे वर्क कर सकते हो, अगर आपको क्या चाहिए वो पता है और क्यों चाहिए वो पता है। तो इंटेंशन टेक्निक एक टेक्निक है, जैसे ये विजुअलाइजेशन टेक्निक थी, यहाँ पे वो इंटेंशन को मैनिफेस्ट करना और उसके बाद वो आपके लाइफ में आएगा। वहां पे भी विजुअलाइजेशन में उन्होंने अपने इंटेंशन को रखा था, बट मेन प्रोसेस व्हाट ही वाज डूइंग वाज विजुअलाइजेशन। अभी यहाँ पे देखिए इन्होंने इंटेंशन सेट किया, आई टेल यू द स्टोरी अबाउट दैट, बट पहले समझिए आपको व्हाट पता है, हाउ पता मत कीजिए, क्योंकि नहीं तो आप हाउ में ट्रैप हो जाएंगे। हाँ, आप रोज खुद को हाउ के बारे में पूछिए, बट अपडेट योर सेल्फ कॉन्स्टेंटली। मेन इम्पॉर्टेंट थिंग यहाँ पे क्या है, डोंट फोकस ऑन नीडिंग द मनी, है ना। ऐसा मत बोलिए हाउ कैन आई नीड माय नीड्स, है ना, मेरे को जो चीजें जरूरत है लाइफ में मैं उनको कैसे पूरा करूँ ये पर्टिकुलर अमाउंट से। तो जरूरत आप रिफ्लेक्ट करोगे तो जरूरत बढ़ती जाएगी, आप अबेंडेंस रिफ्लेक्ट करोगे तो अबेंडेंस बढ़ेगा। सो इंस्टेड थिंक ऑफ द अमाउंट ऑफ मनी एज एडिंग टू योर प्रॉस्पेरिटी, यानी ऐसा सोचिए कि ये अमाउंट मेरे प्रॉस्पेरिटी में ऐड करेगा, ये अमाउंट मेरे अगर लाइफ में आया तो मेरे को एक फुलफिलमेंट मिलेगा, सेटिस्फेक्शन मिलेगा, मैं मेरे ना बच्चों के लिए, वाइफ के लिए, फैमिली के लिए, खुद के लिए ये कर पाऊंगा। सो दैट विल ऐड मोर अबेंडेंस हैप्पीनेस टू माई लाइफ। तो अगर आप ये सारी इमोशंस अटैच करते हो इमीडिएटली, वो आपके लाइफ में बढ़ती जाएगी बिकॉज ऑफ लॉ ऑफ अट्रैक्शन, राइट। तो आप क्या कीजिए, खुद को मनी में देखिए, स्मेल द टेक्सचर ऑफ द मनी, विजुअलाइज इट, feel abundance, radiate abundance, तो अपने आप से you will attract abundance। ओपरा विंफ्री ने एक ओपन लेटर लिखा था जिम कैरी के बारे में, उन्होंने एक इंटरव्यू लिया था। जिम कैरी को आप पहचानते मास करके एक मूवी उन्होंने किया था, उसके बाद उन्होंने मूवी किया था डम एंड द डमर, काफी फेमस पर्सनालिटी है वो। तो उनके बारे में एक इंटरव्यू लेने के बाद उन्होंने एक ओपन लेटर लिखा था जो कि ये है, बट रादर देन लुकिंग एट दिस लेटर I ask you to see this video because this video will impact you more than the letter.
बिकॉज क्या होता है ना, बहुत बार वीडियो के वर्ड्स, उनके जो वर्ड्स है, उनका जो एक्सपीरियंस है, उनका जो इमोशंस है, बोलने का तरीका है, दैट विल रियली इम्पैक्ट यू थ्रू आउट योर लाइफ. और आपको ये याद भी रहेगा कि वो किस तरीके से. वीडियो इज इन इंग्लिश, ट्राई मैचिंग विद अ, बाद में मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी. Everybody around you is a teacher for you. If you're in a bad relationship right now, you are a student of how to have a better relationship. If you're in a bad situation with your boss, that is a teaching situation for you to learn how to get yourself a better boss. Who would have thought in all of the years of the Oprah Show that Jim Carrey would be one of our greatest teachers? Obviously, you knew somewhere inside yourself that you were destined to be famous, because I think it's a really a marvelous thing, that visualization thing you did. Do y'all read about this or hear this? That you used to go up on Mulholland Drive and park. Yeah, every night. And visualize seeing yourself as... Yeah, I would visualize... This is when you were broke and poor. You know, right, having directors interested in me and people that I respected saying, you know, I like your work or whatever that is. And I would visualize things coming to me that I wanted or whatever. This was in like 1987, 85? Yeah. I had nothing at that time, so it was like, but it just made me feel better. It made me, at that time, all it really was for me was kind of making me feel better. I would drive home and think, well, I do have these things, and they're out there. I just don't have a hold of them yet, but they're out there. Okay, so you would get this from what, self-help books or whatever? Yeah, yeah. Self-help section. Self-help section. They've renamed it the Jim Carrey wing. So didn't you write yourself a check? I heard that you did. Is that true? I wrote myself a check for $10 million for acting services rendered, and I gave myself 5 years, or 3 years maybe, and I dated it Thanksgiving 1995. And I put it in my wallet, and I kept it there, and it deteriorated and stuff. But then just before Thanksgiving 1995, I found out that I was going to make $10 million on, I think it was Dumb and Dumber, maybe. Dumb and Dumber, yeah. Yeah. So you visualize yourself like... Visualization works if you work hard. Yeah. Well, yeah, that's the thing. You can't hard, just visualize and then, you know, go eat a sandwich. I love that. That was such a powerful moment for me, because I was not a person who did visualization or thought about my belief system in such a practical way. But I learned a lot from Jim Carrey on that show, and he is absolutely correct. If you can see it and believe it, it is a lot easier to achieve it. So thank you, Jim, for reminding us of that lesson. And it doesn't mean that for every person that writes the $10 million check that that's gonna happen for you, because so many times people who do that process live in the space of wanting and resisting it instead of writing it, visualizing it, seeing it for yourself, and then letting it go. Letting it go, but moving in the direction of working toward it. This was the video. I hope it has helped you. जैसे उन्होंने बोला कि उन्होंने अपने आप को 1985 के टाइम पे एक चेक लिखा था, और जो कि मतलब $10 million था, जबकि वो काम भी नहीं करते थे वो टाइम पे ज्यादा, बट उन्होंने इस चेक में एक चीज मेंशन की थी, फॉर यानी जैसे मैंने आपको बोला आपका पर्पज इम्पोर्टेंट होना चाहिए कि आपको किस चीज के लिए ये पैसे चाहिए. तो फॉर एक्टिंग सर्विसेज रेंडर्ड, यानी अच्छी एक्टिंग सर्विसेज के लिए उसको ये पैसे मिल रहे हैं. And he got it for Dumb and the Dumber movie के लिए उनको मिले थे just before the Thanksgiving, जो उन्होंने mention किया था उनके check में, right? तो वैसे ही आपकी डेट, आपकी टारगेट, एग्जैक्टली क्या चाहिए, कब चाहिए और क्यों चाहिए इज इम्पोर्टेंट. अभी उनको भी नहीं पता था कैसे मिलेंगे, बट ही हैड दैट इंटेंशन कि मुझे ये चाहिए है इस डेट पे इस चीज के लिए. अभी वो कैसे होगा, तो what he said, कि it is hard work which is important, क्योंकि ये check लिखने के बाद things become more easy, क्योंकि आपको डायरेक्शन पता है, सब कुछ पता है,
फिर आपको हार्ड वर्क करते रहना पड़ेगा, आपको स्मार्ट वर्क करते रहना पड़ेगा. यू नीड टू कॉन्स्टेंटली मूव ऑन फॉर. उन्होंने हंसते हंसते बोला कि यू जस्ट कांट राइट द चेक एंड गो ईट द सैंडविच, है ना. यानी आप सिर्फ लेम टाइम पास नहीं कर सकते. जैसे ओपरा ने लास्ट में बोला कि बहुत सारे लोग चेक लिखते हैं, बहुत सारे लोगों ने ये वीडियोस देखने के बाद 10 मिलियन के चेक लिखे, बट दे आर स्टैंडिंग ऑन द सेम प्लेस जो वो पहले थे. ऐसा क्यों? क्योंकि उन्होंने जो अपॉर्चुनिटी आई उन पर काम ही नहीं किया. यू नीड टू राइट द चेक, बिलीव इन इट कि वो पूरा होने वाला है, एंड लेट इट गो. और लेट इट गो किस चीज के साथ? कि जो लाइफ में बाकी चीज आएगी उसके आप ऊपर आप कॉन्स्टेंटली हार्ड वर्क करते रह रहे हो विथ दिस विजुअलाइजेशन प्रोसेस. सो दैट्स वॉट वॉज इम्पॉर्टेंट अबाउट दिस वीडियो. सो मेक स्पेसिफिक गोल, एग्जैक्टली आपको क्या चाहिए. जस्ट नॉट बी चार्म्ड बाय एनीबडी एंड राइट एनीथिंग, बट वॉट डू यू मीन बाय लाइक स्मार्ट गोल. स्पेसिफिक रखिए एग्जैक्टली आपको क्या अमाउंट चाहिए, किस टाइम में चाहिए. वो मेजरेबल होनी चाहिए, आपके हिसाब से अटेनेबल अचीवेबल होनी चाहिए. आपको लगता है क्या डायरेक्टली आप ये अमाउंट अचीव कर सकते हो क्या? आपको रेलिवेंट लगनी चाहिए. ऐसा नहीं कि आप कोई भी चीज मांग लो, है ना, आउट ऑफ द क्लाउड. एंड एक टाइम बाउंड होना चाहिए कि कब तक आपको वो चीज चाहिए, राइट. सो इट इज स्पेसिफिक, मेजरेबल, अटेनेबल, अचीवेबल एंड रेलिवेंट एंड टाइम बाउंड. समझ में आया आपको? मेक अ स्मार्ट गोल, एग्जैक्टली आपको चाहिए क्या. तो जैसे उन्होंने बोला, यू नीड टू सेट योर इंटेंशन. आपको पहले सेट करना पड़ेगा कि एग्जैक्टली आपको क्या चाहिए, जो कि आज हम लोग करने वाले हैं. देन ओपन योर हार्ट, यानी हार्ट यानी आपका पर्पस. जब आपको पता रहेगा ना कि वाई डू यू वॉन्ट इट, अपने आप से इमोशन जुड़ जाएगा और अपने आप से आपका हार्ट वो चीज को अटैच हो जाएगा. देन रेज योर वाइब्रेशन बाय विजुअलाइजेशन, बाय मेडिटेशन, बाय रेकी, whatever energy system you know, you can raise your vibration, put this trust and surrender, believe ki wo aapko mil jayega, and work on it. Last mein hai sirf gratitude for what it is. Already jo aapke paas hai, jo roz mil raha hai, uske liye gratitude do, aur jo samne opportunity aa rahi hai uske liye work karte rahe. So these are simple steps to achieve manifestation technique. Iske alawa main aapko ek game changer technique dene wali hu, how you can use this tech, how you can utilize this tech. तो सबसे पहले हम लोग चेक लिख लेते हैं. सो लेट्स गो स्टेप बाय स्टेप राइटिंग योर चेक. बेस्ट टाइम टू राइट द चेक इज विद इन 24 आवर्स ऑफ न्यू मून. या उसके अलावा एक कैलेंडर भी आता है, जो कि इमेज जो मैं आपको पोस्ट करूंगी वीडियो के बाद ग्रुप्स में. तो जस्ट गो थ्रू इट. इसमें आपको देखिए अगले डेट्स भी दिए विद द टाइम स्लॉट. सो ट्राई मेकिंग द न्यू चेक इन दिस पर्टिकुलर टाइम स्लॉट. अब भी आपको आज बनाना है, लाइक वी आर इन फेब्रुअरी 4th, तो हम लोग बनाएंगे बिटवीन 11:30 टू 6 PM, राइट. तो वी आर मैनिफेस्टिंग दैट अमाउंट ऑफ मनी बिटवीन दिस टाइम. अभी ये टाइम क्यों दिया है? बिकॉज जैसे ग्रह नक्षत्र होते हैं ना, दिस इज द बेस्ट टाइम टू राइट एंड अचीव. इस टाइम पे एनर्जी ज्यादा हेल्पफुल रहेगी, इसीलिए ये चार्ट दिया है, ठीक है. सो लेट्स गो स्टेप बाय स्टेप टू राइट द चेक, है ना. तो आर यू रेडी विद द चेक? मैंने आपको एक पीडीएफ दिया था ग्रुप में, तो आई होप कि आप सब लोग प्रिंट आउट लेके बैठे हो. सो विल गो स्टेप बाय स्टेप राइटिंग द चेक. आई एम टेकिंग योर एग्जांपल ऑफ अ चेक. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स इनवोक इन एनर्जी, है ना. कोई भी चीज हम लोग करते हैं, रिचुअल करते हैं आउट ऑफ आर कल्चर. जैसे कोई पूजा भी करते हैं तो वी लाइट लैम्प यानी दिया जलाएंगे, या तो फिर अगरबत्ती लगाएंगे, म्यूजिक लगाते हैं, उसके अलावा फ्लावर एक स्मेल सेंस क्रिएट करते हैं रूम में, और एक ना कल्चर कुछ साउंड क्रिएट करते हैं बेल का या म्यूजिक का. तो उसके अलावा ये हम लोग सब कुछ क्यों करते हैं? एटमोसफियर क्रिएट करने के लिए करते हैं, बिकॉज इट इज अ रिचुअल. तो हम लोग उसके लिए एक अंदर से रेडी होने के लिए, एक एनर्जी लेवल पे अपलिफ्ट होने के लिए हम लोग ये सब कुछ करते हैं. सिमिलरली यू कैन डू इट राइट नाउ. आपको चाहिए तो आप इसेंस लगा सकते हो, लैम्प लगा सकते हो, आपके पास क्रिस्टल्स होंगे तो वो रख सकते हो. उसके अलावा आप जैसे कुछ लोग क्लोथिंग चेंज करते हैं वो कर सकते हो, आप म्यूजिक लगा सकते हो. सबसे इम्पोर्टेंट, आपके पास कोई सिंगिंग बाउल का म्यूजिक होगा वो प्ले कर सकते हो. एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली जैसे आप टेक्निक के लिए हैंड्स को यूज करोगे तो लेट्स इनवोक एनर्जी इन आवर हैंड. देखो आपके हैंड के हर एक सेल ऑलरेडी वर्क करे, बट आप उस पर फोकस नहीं करते हो, इसलिए वो एनर्जी आपको सेंस नहीं होती है. बट देर इज कॉन्स्टेंटली एनर्जी फ्लोइंग थ्रू योर हैंड. सो इफ यू आर रेकी मास्टर, यू नो हाउ टू इन्वोक इन एनर्जी. यू कैन विजुअलाइज लॉट्स ऑफ चोकरे इन योर हैंड एट डिफरेंट सेक्शन एंड इन्वोक इन एनर्जी. और अगर आप रेकी मास्टर नहीं है फिर भी आई विल लाइक गाइड यू हाउ टू इन्वोक इन एनर्जी. अभी आप क्या कीजिए, आपके फिंगर के टिप्स को दूसरे हाथ के फिंगर से प्रेस कीजिए,
एक हाथ का खत्म होने के बाद देन थंब ऐसे फिंगर के टिप्स को आप प्रेस कीजिए, ठीक है, देन दोनों हाथ के मिडिल को अंगूठे से प्रेस कीजिए, हो गया, नाउ क्लैप फॉर 3-4 times एंड देन जस्ट आपके हार्ट के सामने दोनों हाथों को जैसे अभी ये इमेज में दिखाया गया है वैसे थोड़ा सा आगे पीछे कीजिए एंड साइमल्टेनियसली ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट, ब्रीद इन, जब आप ब्रीदिंग करोगे तभी हाथों को दूर दूर लेके जाइए, जब ब्रीद आउट करोगे तभी पास में लेके जाइए, आप देखोगे कि आपको एक मैग्नेटिक फीलिंग आ रही है दोनों हाथों के बीच में, ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट, this is nothing but the energy. Now we are going to use this energy system to write a check. Okay, so we have invoked an energy. Now aapke check ke upar ek aise maine arrows diye hai, aap us way se likhte chaliye, date ke section mein aapko likhna hai, is to aap now likhiye now now, ya aap date likh sakte hai agar aapke dimag mein koi specific date hai to, ya I suggest you to write February-March 2022, क्योंकि ये ritual हम फरवरी में कर रहे हैं, next new moon मार्च में आएगा तो हम तब तक का फेज दे रहे हैं यूनिवर्स को हमारा गोल अचीव करने के लिए, तो February-March 2022 ऐसा लिख सकते हो, आपको स्पेसिफिक डेट पता है वो, या तो नाउ लिख सकते हो, ओके, नेक्स्ट इज जहाँ पे लिखा है पे टू ऑर्डर ऑफ, वहां पे आप अपना नाम लिखोगे, जैसे मेरा नाम है श्वेता अमित भंडारी तो मैं वो लिखूंगी, ओके, नेक्स्ट इज जहाँ पे अमाउंट लिखनी है, पहली बात तो वहां पे डॉलर के साइन की जगह पे रुपीज कर लीजिए इफ यू आर स्टेइंग इन इंडिया, अगर आप बाहर के हो तो दैट इज ओके, जहाँ का भी आपका सिंबल है मनी का वो आप लिख सकते हो, तो और उसके अलावा यहाँ पे अभी एक अमाउंट लिखिए आपको जो चाहिए, अगर आपको अमाउंट समझ में नहीं आ रही अभी तो आप लिखोगे पेड इन फुल, और अगर स्पेसिफिक अमाउंट पता है तो स्पेसिफिक अमाउंट लिखोगे, उसके अलावा स्पेसिफिक अमाउंट के एंड में आपको प्लस साइन बनाना है तो भी आप बना सकते हो, जैसे हम लोग मैं अभी आगे समझाऊंगी आपको, या तो सिर्फ जो नॉर्मली हम लोग अमाउंट लिखते हैं वैसे आपको लिखना, ओके, नेक्स्ट इज अभी पे टू ऑर्डर के सामने आपका खुद का नाम लिखा, उसके नीचे ये लाइन में आपको लिखना है, एक तो अगर आपने यहाँ पे बॉक्स में पेड इन फुल लिखा है तो यहाँ पे भी पेड इन फुल लिखिए, अगर यहाँ पे स्पेसिफिक अमाउंट आपने कुछ मेंशन किए तो वही स्पेसिफिक अमाउंट को वर्ड्स में यहाँ पे लिखिए, जैसे 50,000 लिखिए तो FIFY एंड 1,000 करके लिखिए, एंड लास्ट में हम लोग जब ओनली लिखते हैं ना तो ओनली की जगह पे आप लिखिए एंड मोर, है ना, बिकॉज यू आर ओपनिंग यूर सेल्फ, वाई डू यू वॉन्ट टू क्लोज यूर सेल्फ, माई डू यूनिवर्स हैव प्लान मच मोर थिंग्स फॉर यू, तो राइट एंड मोर, इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे प्लस साइन लिखने बोला था, अगर आपको ये नहीं लिखना है तो सिर्फ आप अमाउंट को वर्ड्स में लिख सकते हो, और यहाँ पे भी सिंपल नंबर्स में आपके अमाउंट को लिख सकते हो। नेक्स्ट इज सबसे इम्पोर्टेंट एंड वर्ड ऑफ क्वेश्चन, बहुत बार ऐसा होता है कि लोग चेक लिखते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं एक क्लाइंट का बताती हूँ, उनको मैंने काउंसिल किया था ड्यूरिंग कोविड, तो ही वॉज गोइंग थ्रू अ वेरी बैड फेज एंड डिप्रेशन एंड समथिंग लाइक दैट, तो उनको एक स्पेसिफिक अमाउंट चाहिए थी, उनके ऊपर काफी लोन हो गया था, तो ही वांटेड टू मैनिफेस्ट दैट अमाउंट समहाउ एंड सडनली, तो उन्होंने वो सब कुछ मेंशन किया, चेक बनाया एंड ही डेटेड दैट पर्टिकुलर चेक, और वो डेट पूरी होने के थोड़ी दिन पहले ही उनके फादर ड्यू टू कोविड एक्सपायर एंड ही गॉट दैट इंश्योरेंस चेक ऑन दैट पर्टिकुलर डे और अराउंड दैट डे जो उन्होंने डेट डाली थी, तो इसीलिए ये सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि आप लिखो इन सेफ हेल्दी एंड पॉजिटिव वे, अभी ये आपने जो वर्ड्स में लिखा है अमाउंट को उसके नीचे भी मेंशन कर सकते हो, आपके इनफाइनाइट यूनिवर्सल बैंक ऑफ अबंडेंस इसके नीचे भी मेंशन कर सकते हो, जहाँ पे आपको स्टेट मिलती है, जहाँ पे आपको राइट लगता है आप वहाँ पे इसको मेंशन कीजिए, इन सेफ हेल्दी पॉजिटिव वे। मैं आपको मेरा खुद का एक्सपीरियंस बताती हूँ, आई वॉन्टेड टू लूज वेट एनी हाउ, और मैंने स्पेसिफिक डेट भी दी थी, आई यूज टू यूज ऑल दिस मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स एंड सब कुछ, बट वो वेट मेरा कम ही नहीं हो रहा था एंड आई वाज वेरी फ्रस्ट्रेटेड एंड आई वांट टू अचीव दैट इन अ गोल ऑफ माइन, एंड इन लास्ट टू लास्ट कोविड टाइम में आई गॉट अ सम इश्यूज इन विच देयर वाज अ वेन बर्स्ट इन टू माई एब्डोमिन, अचानक से वेन बर्स्ट हो गई और एक बड़ा सा क्लॉट बन गया एब्डोमिन में, within 3 hours of time it was almost like being in dead situation, so वो
3 घंटे में आई स्वेटेड लाइक हेल. आई वाज माय बॉडी वाज इन टू शॉक. आई वाज फेंटिंग और वो 3 आवर्स में आई लॉस्ट 11 केजी ऑफ वेट ड्यू टू दैट शॉक स्टेट ऑफ माइंड. एंड आपको समझ में आया कि ऐसे भी गोल अचीव होते हैं. आई सेव समहाउ एंड सो आई एम सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू. बट फिर भी मुझे ये बोलना है कि देयर इज अ वर्ड ऑफ पर्सन डू राइट इन सेफ हेल्दी एंड पॉजिटिव वे, क्योंकि ये जरूरी है. हमको अच्छे रास्ते से ही करते चाहिए. जो ऐसा रॉन्ग रास्ता है दैट विल अफेक्ट अस मोर बैडली देन दिस स्केर्सिटी ऑफ मनी, राइट? तो ये डेफिनेटली मेंशन कीजिए. नेक्स्ट स्टेप इज जहाँ पे साइन करना है वहाँ पे एक तो आप यूनिवर्स के या जिस भी एनर्जी में आप मानते हो, लॉ ऑफ अबंडेंस, यूनिवर्स, कोई भगवान का नाम आपको लिखना है, कोई मंत्र आपको लिखना है, कोई गॉडेस की सिग्नेचर आपको करनी है, कोई ना अलग टाइप के वर्ड्स आपको पता है जो अबंडेंस आपकी लाइफ में अट्रैक्ट करेगी, तो वो आप कर सकते हो. सिंपली आप यूनिवर्स भी लिख सकते हो, ठीक है ना? तो आपको जो लिखना है, क्योंकि ये आप किसका साइन कर रहे हो जिससे आपको पैसे मिलने वाले, यानी हम लोग डिमांड किसको कर रहे हैं, यूनिवर्स को. तो यू कैन राइट हियर यूनिवर्स. ओके, नेक्स्ट इज जैसे मैंने आपको बोला कि यहाँ तक का प्रोसेस हम सबका इजी था, दैट वाज डन. अभी देखिए कुछ ना कुछ एनर्जी हमको ये चेक को एड ऑन करनी है, और ऑलरेडी हम कर रहे हैं. हम यूनियन पे लिख रहे हैं, हम लोगों ने सारी चीजें भर दी अपनी जगह पे, राइट? बट वैसे ही एनर्जी का साइंस है. एनर्जी कैन नॉट बी क्रिएटेड, कांट बी डिस्टर्ब, इट कैन जस्ट बी ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, ठीक है? तो अभी हम लोगों को क्या करना है, जैसे ये चेक के लिए अगर हम लोग कुछ ऐसी चीजें ऐड कर सके जिससे उसकी एनर्जी एनहांस हो तो कैसा रहेगा, राइट? तो लेट्स एड समथिंग एक्स्ट्रा. इट इज कम्प्लीटली ऑप्शनल. इसके बाद की सारी चीजें ऑप्शनल है, तो आपसे आपको पसंद है, आपको हो सकती है, तो डू एड इट. इट विल एड अ मैजिक चार्म टू योर चेक. तो आप क्या कर सकते हो, पहले तो बैक साइड पे कोई भी इनमें से या आपके फेवरेट मनी रिलेटेड अफर्मेशंस ऐड कर सकते हो, है ना? दैट विल एड अ चार्म टू योर चेक. तो जैसे अगर आपके आपको लगता है कि बहुत सारे ब्लॉकेजेस है आपके मनी अट्रैक्शन में, तो आप ये फर्स्ट अफर्मेशन यूज कर सकते हो. आई रिलीज ऑल ब्लॉक्स टू अट्रैक्टिंग मनी. आई रिलीज ऑल ब्लॉक्स टू अट्रैक्टिंग मनी. आपको लगता है अपॉर्चुनिटीज नहीं आती है, तो आप लिखोगे अपॉर्चुनिटीज आर कमिंग टू मी नाउ. यानी पहले आप अपनी बिलीफ सिस्टम सोचिए, आप मनी के बारे में क्या सोचते हो, आपको क्या लगता है कि क्यों आपके वो इस चीज नहीं हो रहे हैं, तो उसके अपोजिट वाला अफर्मेशन लिखोगे ना, तो वो आपके लिए एकदम स्पेसिफिकली वर्क करेगा. बट आपको अगर कोई एतराज का सिनेरियो, ये अफर्मेशन बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत दिनों तक आपके दिमाग में रहा, आई लव मनी, मनी लव्स मी, मनी फ्लोस टू मी इजीली एंड फ्रीक्वेंटली, आई हैव इनफ मनी, तो ये सारे अफर्मेशन आप अपने चेक के बैक साइड पे लिख सकते हो, 2 या 3 लिखिए. आई एम केपेबल ऑफ ओवरकमिंग एनी मनी ऑब्स्टेकल दैट स्टैंड्स इन माय वे. माय वॉलेट इज ओवरफ्लोइंग विद मनी. आई अट्रैक्ट मनी डूइंग व्हाट आई लव, ठीक है? उसके अलावा जो नीचे लिखा था, अभी देखो किसी ने अगर आपने खुद के चेक बुक का चेक लिया है, तो उसमें नीचे 2 चीजें आपको कट डाउन करनी पड़ेगी. एक है अकाउंट नंबर, है ना, क्योंकि वो आपका अकाउंट नंबर है. दूसरा आपका नाम, जहाँ पे सिग्नेचर के इधर आपका नाम लिखा होगा, तो वो आप कट कर दीजिए, क्योंकि ये चेक हमको किसी और से मिल रहा है ना, हम किसी और को नहीं दे रहे. तो अभी अकाउंट नंबर जहाँ पे खाली हो गया है, और दूसरी बात जिन लोगों ने प्रिंट आउट लिया है, तो नीचे 000 कुछ नंबर लिखे, तो आपको उसके ऊपर मेंशन करना है अकाउंट नंबर डैश करके सामने ये नंबर लिखना है ना. व्हाट इज दिस नंबर? दिस नंबर इज अ न्यूमरोलॉजिकल नंबर जो मुझे मेरे मेंटर ने दिया था, विच विल हेल्प यू गेट इन अलाइनमेंट विद अबंडेंस. यानी आपकी लाइफ में अबंडेंस मनी को अट्रैक्ट करने के लिए ये नंबर स्पेसिफिकली आपको हेल्प करेगा, क्योंकि इसमें आपकी बर्थ डेट इन्वॉल्व है, ठीक है? तो द नंबर गोज दिस वे. अभी आप बोलोगे ये नंबर का इंपॉर्टेंस क्या है, 0 लिखी हुआ है, 3 लिखी हुआ है, 4 लिखी हुआ है, तो अंडरस्टैंड इट कि हर वर्ड है ना, थैंक यू की एक अलग वाइब्रेशन है, थैंक यू वेरी मच की एक अलग वाइब्रेशन है. तो सिमिलरली हर एक नंबर की भी अपनी एक वाइब्रेशन होती है, उनके कॉम्बिनेशन की भी एक अलग वाइब्रेशन होती है. तो ये जो नंबर्स और वर्ड्स का जो वाइब्रेशन है, वो हम लोग यूज कर रहे हैं हमारी चेक की एनर्जी को एनहांस करने के लिए, राइट? अगर आपको आपने कभी वर्कशॉप किया सुना होगा स्विच वर्ड, स्विच नंबर, तो ये दिस स्विच नंबर एंड स्विच वर्ड्स के पीछे भी कोई साइंस नहीं है. इट इज जस्ट कि वो नंबर का या वर्ड का अपना एक वाइब्रेशन है, जो हम लोग एक अलग वे में यूज कर रहे हैं टू रेज द वाइब्रेशन एंड एनर्जी ऑफ आर मैनिफेस्टेशन टेक्निक, ठीक है? तो वो भी सारी चीजें का कोई लॉजिक नहीं है, इट इज जस्ट यूज्ड और उसका रिजल्ट आया है, इसलिए वो ट्रांसफर होती जाएगी.
जैसे मैंने आपको बोला यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अकाउंट नंबर की जगह पे पहले लिखोगे 0000 जो कि गॉड का नंबर है, देन क्योंकि हम लोग गॉड से मांग रहे हैं, फिर असेंडिंग मास्टर जिनसे भी हम लोगों ने चीजें सीखी है आज तक या जिनके पास राइट से हम तक मनी पहुंचाने का एंजल्स होते हैं, तो पहले लिखोगे 000 गॉड के लिए, 333 असेंडिंग मास्टर्स के लिए, 444 एंजल्स के लिए एंड योर बर्थ डेट। अभी बर्थ डेट कैसे लिखोगे, जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया मार्च, मार्च यानी तीसरा महीना, तो आप कैसे लिखोगे 03। अगर मेरा बर्थ डेट है तो मेरा है दिसंबर 12th मंथ, तो आई विल राइट 1212। तो उसके बाद मंथ के बाद आपको लिखनी है डेट, जैसे यहाँ पे लिखा है 29 और मेरा जैसा है 5, तो आई विल राइट 05 है ना, एंड द ईयर 1981, जिसमें मेरा ईयर है 1987, तो आई विल राइट अकॉर्डिंगली। यहाँ पे अकाउंट नंबर कैसे बनेगा, यू डोंट नीड टू राइट दिस कॉमा, दिस इज जस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड, बट अकाउंट नंबर कैसे होता है यूजुअली ऐसा है ना, पूरा बिग नंबर, सो यू विल राइट 000, 333, 444, देन योर बर्थडे, जैसे मेरी है 05/12/1987, समझ में आया आपको, तो आप अपने बर्थडे से ये नंबर बना के अकाउंट नंबर वहां पे मेंशन कीजिए। नेक्स्ट इज आई टोल्ड यू कि आप एनर्जी एनहांस करने के लिए सेक्स के लिए अलग अलग चीजें यूज कर सकते हैं, क्रिस्टल टू मेक दैट ऑरा है ना, फिर कैंडल, एंजल नंबर जैसे हम लोगों ने अभी डाला, या डॉलर या हिब्रू सिंबल्स या अबंडेंस के कुछ सिंबल्स अगर आपको पता है तो, अगर आप रेकी प्रैक्टिशनर हो तो आप चोकोरे ड्रॉ कर सकते हो चारों कॉर्नर्स में जाके, जो कि आपके चेक को एनर्जी देगा। यू डोंट नीड टू ड्रॉ फोर कॉर्नर्स पे सारे सिंबल जो हम लोग आगे देखने वाले हैं, तो पूरे स्पेसिफिकली इसीलिए बोल रहे हो क्योंकि इट इज सिंबल ऑफ एनर्जी है ना इसके लिए। और द मेन की इज हैव फन विद इट, बी क्रिएटिव एंड यूज इट टू मेक यू फील गुड, यानी आपको वो देख के अच्छा लगना चाहिए, आपको वो खुद को पसंद आना चाहिए, आपको वो ये सारा बनाने में इसको देख के ही एक फील गुड फीलिंग आनी चाहिए, दैट्स व्हाट इज इम्पोर्टेंट। इसमें ये जो कुछ भी हम लोग यूज कर रहे हैं इट इज ऑप्शनल, बट इट विल हेल्प यू टू ट्रस्ट कि चलो आप इसमें ही, आप क्रिस्टल में ट्रस्ट कर रहे हो तो क्रिस्टल वहां पे रखने से गोल पूरा हो जाएगा, तो इन जगह की यू आर हेल्पिंग योर ब्रेन टू ट्रस्ट एंड बी फोकस्ड कि हाँ ये सेक्शन में मिलने ही वाला है, ये आपका बिलीफ बढ़ाएगा, तो ये सारी चीजें आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हो। नेक्स्ट इज सम क्विक वर्ड्स आर देयर व्हिच विल हेल्प यू टू अट्रैक्ट मनी, डोंट राइट इट इमीडिएटली, पहले देखिए क्योंकि बहुत सारे क्विक वर्ड्स एंड क्विक नंबर्स है, उसमें से आप कौन सा चूज करोगे जो आपको अट्रैक्ट करेगा। नाउ लुक, बहुत सारे लोग मेरे पास काउंसलिंग के लिए आते हैं जैसे मनी रिलेटेड अगर यहाँ, तो बोलेंगे अरे मेरे को ये घर लेना है ना, यू टेल मी हाउ कैन आई अचीव, हाउ कैन आई टेल यू, यू नो योर स्ट्रेंथ, यू नो वॉट कैन यू वर्क अपॉन, यू नो वॉट योर डिसएडवांटेजेस आर, वॉट योर बैड हैबिट्स आर, वॉट इज योर कैपेसिटी टू वर्क, वॉट आर योर स्ट्रेंथ इन विच यू कैन वर्क, वॉट वैल्यू यू कैन एड टू द सोसाइटी, मुझे कहाँ पता होगा आपके अंदर का कुछ भी, तो वो सारी चीजें ही तो हेल्प करने वाली आपको गोल अचीव करने के लिए। सो आई कैन जस्ट सजेस्ट यू टेक्निक्स टूल्स, बट उस पर वर्क करना, उसका सिलेक्शन करना ये आपका काम है, ये आपका इसीलिए क्योंकि कुछ कुछ चीजें जैसे हम लोग की वीडियो अभी आप देखते हो या उसके अलावा मोटिवेशनल स्पीकर की वीडियो देखते हो, तो समथिंग हमको ट्रिगर करती है, अट्रैक्ट करती है कि नहीं ये अच्छा था, ये 3 दिन तक आपके दिमाग में रहता है, 4 दिन तक रहता है, तो वो वर्ड क्यों रहता है, क्योंकि वो आपके वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी को मैच होती है, समझ में आया। तो वैसे ही ये स्विच वर्ड्स में से आपको अगर कुछ मैच होते हैं, आपको फीलिंग लगते हैं, तो ही आप अपने चेक पे उसको लिखिए। जैसे यहाँ पे कुछ स्विच वर्ड्स है, टू रेज योर बिजनेस है ना, बिजनेस को बढ़ाने के लिए, प्रॉफिट बढ़ाने के लिए, ये कुछ स्विच वर्ड्स है, ये कुछ स्विच वर्ड्स है, तो आपको इनमें से जो भी पसंद होगा आप लिख सकते हो, है ना। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट श्री लक्ष्मी मंत्रा, तो उसके आगे लिखा है 528 स्विच वर्ड, जैसे 87 रेज प्रॉफिट, कुबेर शीट सरप्राइज, तो ये सारे जो है दैट आर स्विच वर्ड्स विच हेल्प यू टू अट्रैक्ट दैट पर्टिकुलर वाइब्रेशन। तो आपको जो लगता है ना इनमें से अट्रैक्टिव, आप उसको लिख सकते हो। आपको ये एनर्जी सर्कल नहीं यूज करना, आपको चेक में कम जगह है तो आप एक या दो स्विच वर्ड्स लिख सकते हो, यानी एक या दो सेंटेंस, जैसे ये बाजू के इसमें ये कम्प्लीटली मिला के एक सेंटेंस होता है, तो ये पूरा आप लिखेंगे डैश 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 करके पूरा सेंटेंस, राइट। तो यू चूज इफ यू वॉन्ट टू रेज योर बिजनेस, इनमें से कुछ चूज कीजिए। नाउ इफ यू वॉन्ट टू रिकवर मनी फ्रॉम समबडी, बहुत लोग ऐसे भी है कि चेक इसीलिए लिखते कि किसी के पास पैसे अटके हैं, तो इफ यू वॉन्ट टू रिकवर मनी फ्रॉम समबडी व्हाट यू हैव टू डू इज, ये वाला आप
ना लिख सकते हो स्विच वर्ड। और उसके अलावा ये सारे जो टुगेदर गेट काउंट नाउ चेंज क्लियर ये वाले भी स्विच वर्ड आप डैश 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 करके लिख सकते हो। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको ये करनी है, आपको वो पर्सन को ब्लेस करना है। उसके अलावा होपोनोपोनो टेक्निक से उसको हीलिंग देनी है, क्योंकि अगर वो उसके लिए आप ग्रेटिट्यूड फील करोगे, उसको अबेंडेंस विश करोगे, उसको ब्लेसिंग दोगे, तो उसके लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आएंगे, तो ही तो वो आपको दे पाएगा, है ना। तो जब यू आर राइटिंग दिस पीसीज उसको उसके गुस्से के बारे में लिखिए, उसको ब्लेस करके लिखिए, है ना। एवरी टाइम यू राइट दिस विद अ ब्लेसिंग फॉर दैट पर्सन, तो आप लिखिए, तो आपको वो हेल्प करेगा। अगर आपको अर्जेंट मनी चाहिए तो आप ये लिख सकते हो, क्योंकि कोविड टाइम में बहुत लोगों को फ्लाइट डाउन हुआ है। बट यहाँ पे भी एक वर्ड ऑफ कॉशन है, अर्जेंट मनी बोलोगे तो अर्जेंट मनी को मैनिफेस्ट करने के लिए भी एनर्जी रिक्वायर होगी। तो आपके लिए कोई बड़ा काम आ सकता है जिसमें बहुत मेहनत लगेगी, आपके लिए बहुत ज्यादा अप डाउन आ सकते हैं। इसके अलावा आपको स्पेसिफिकली ये सारे वर्ड लिखते हुए दिमाग में रखिए, इन हेल्दी मैनर, इन हैप्पी मैनर, इन अ सेफ मैनर, ये सब कुछ वर्ड बोलते बोलते ये सारा लिखिए। अलावा बहुत सारे और वर्ड आपको यूट्यूब पे फेसबुक पे मिल जाएंगे, तो आप लिख सकते हो। आई अगेन सजेस्ट यू गो स्क्रॉल सर्च व्हिच वर्ड डू यू लाइक, यू गेट अट्रैक्टेड टू, राइट ओनली दोज वर्ड्स इन योर चेक, दैट विल बी हेल्प यू टू ना अट्रैक्ट एनर्जी इनटू योर लाइफ, इनटू दैट पर्टिकुलर चेक टू मैनिफेस्ट योर वर्ड। यू कैन टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ इट इफ यू वांट, सो दैट यू कैन चूज एनी वर्ड आउट ऑफ इट। ये अलग अलग लोगों के नाम है जो स्विच वर्ड्स में वर्क करते हैं ऑथर्स के, तो अगर आपको इनके कुछ थॉट्स पसंद है, अगर आप इनके वर्कशॉप अटेंड करोगे ना, देर आर 5 and 10 pages ऑफ अबेंडेंस वर्ड नंबर, इतने सारे हैं उनके कॉम्बिनेशन और डिफरेंट है। तो रादर देन डूइंग ऑल दिस, आई सजेस्ट यू कि आपको एक सिंपल पसंद है ना, आप उस पर स्टिक रहिए और उसको बार बार यूज कीजिए, तो वो आपको हेल्प करेगा। सिमिलर टू वर्ड देर आर एंजल नंबर या स्विच नंबर, जैसे मैंने आपको बोला था उनका कोई लॉजिक नहीं, वैसे इनका भी कोई लॉजिक नहीं है, इट्स जस्ट अ वाइब्रेशन जो यूज करने से लोगों को रिजल्ट आ रहे हैं, इसीलिए वो आपसे शेयर हो रहे हैं। तो इनमें से कुछ नंबर जो आपको अट्रैक्ट करते हैं वो आप अपने चेक में लिख सकते हो, 520-808-528-199-621-147, ये सारे स्विच नंबर है, दैट विल हेल्प टू एनहांस द एनर्जी ऑफ योर चेक। उसके अलावा क्या कर सकते हैं, जैसे अगर आप रेकी जानते हो या कोई भी हीलिंग प्रैक्टिसेस जानते हो, तो आपको समझ में आता होगा कि सिंबल्स आर नथिंग बट पासवर्ड टू एनर्जी। जैसे हम लोग कोई लॉकर खोलते हैं पासवर्ड डालते हैं, राइट, तो वैसे ही ये सिंबल्स हमको हेल्प करते हैं एनर्जी को एनहांस करने को, किसी को फील करने को। तो सिमिलरली आप अपने चेक के ऊपर भी ये सिंबल्स बना सकते हो, जैसे मैंने आपको बोला इफ यू आर रेकी प्रैक्टिशनर, तो आप चेक के चारों कॉर्नर्स में चोकुरे बना सकते हो, क्योंकि चोकुरे सिंबल ऑफ हीलिंग सॉरी एनर्जी। उसके अलावा आप कॉन्शियसनेसो में हो, ये सारे सिंबल भी बना सकते हैं, बट इनको चारों कॉर्नर्स में बनाने की जरूरत नहीं, आप सेंटर में या कहीं पे जहाँ पे स्पेस है वहां पे भी बना सकते हो। बनाने के बाद एनर्जी दीजिए ताकि वो उसकी एनर्जी को एनहांस कर सके। उसके अलावा अगर आपको मनी रेखी सिंबल पता है तो आप वो ड्रॉ कर सकते हो, जैसे मिदास्तार है, वसुधा है, तो आप ये भी सारे ड्रॉ कर सकते हो। बट इम्पोर्टेंट ये है कि ये दोनों चीजों में एटिनेशन नीडेड है, आपने सीखा हुआ होना चाहिए, आपको कोई गुरु ने अट्यून किया होगा ये सिंबल्स यूज करने के लिए, तभी आप ये सिंबल्स यूज कर सकते हो। उसके अलावा करुणा रेखी अगर वो आप पास है तो आप वो भी सारे सिंबल ड्रॉ कर सकते हो। जिसके लिए एटिनेशन नहीं चाहिए वो है ये दो सिंबल्स, दैट इज जीरो सिंबल्स ऑफ अबेंडेंस एंड प्रॉस्पेरिटी। ये सिंबल्स के लिए आपको एटिनेशन की जरूरत नहीं, आप डायरेक्टली इनको लिख सकते हो। ये साइड में अगर आप देखोगे तो आप यहाँ से शुरू करोगे, यू विल फॉर्म अ एच और यहाँ पे क्लोज कर दोगे और ये तीन लाइंस निकालोगे, दैट इज द अबेंडेंस सिंबल, आई एम ओपन टू द नेचुरल फ्लो ऑफ अबेंडेंस, ये थॉट के साथ आपने लिखना है। सिमिलरली जीबू सिंबल्स फॉर प्रॉस्पेरिटी, अगर आप देखोगे पहले उन्होंने ये ए का सिंबल बनाया, देन यू गो क्लिक क्रॉस का, या आप ऐसे भी बना सकते हो विदाउट एटेन्यूएशन बट विद अ इंटेंशन, इट थॉट कि अबेंडेंस फ्लो हो रहा है, प्रॉस्पेरिटी फ्लो हो रही है थ्रू योर हैंड्स। कुछ कुछ आपको ऐसे भी चेक मिलेगी डायरेक्टली कि जिनके ऊपर नंबर मंत्र कुछ लिखा हुआ है, बट आई सजेस्ट यू राइट, क्योंकि आपके लिखने से आपके हाथों से एनर्जी फ्लो हो रही है ना,
तो दैट मीन ये सब कुछ एनर्जी और वाइब्रेशन के ऊपर तो वर्क करना है. अगर आप प्रिंटेड लोगे तो मतलब नहीं है ना, बट अगर हाँ अगर आप प्रिंटेड लेते हो, आप टाइम देते हो, आप एनर्जी देते हो उसके ऊपर से पांचों उंगलियों को मिला के वो सब कुछ सिंबल विड्रॉ कर रहे हो, देन दैट इज कम्प्लीटली डिफरेंट थिंग. तभी आप ये भी यूज कर सकते हो. तो आई सजेस्ट कि आप थोड़ी मेहनत लो, थोड़ा ड्रॉ करो. ऑलरेडी इसको बहुत टाइम नहीं लगने वाला, इट विल जस्ट टेक योर 5 मिनट्स. जैसे आप सब लोगों का भी ऐसा कुछ चेक बना होगा है ना, डेट में आपने फेब्रुअरी टू मार्च 2022 लिखा है, फिर नाम लिखा है पेड इन फुल या स्पेसिफिक अमाउंट, यहाँ पे भी पेड इन फुल या स्पेसिफिक अमाउंट एंड मोर. उसके अलावा यहाँ पे आपने आपका मैम यहाँ पे अकाउंट नंबर नहीं है, तो मैंने आपको बोला था अकाउंट नंबर लिखिए, उसके सामने वो नंबर लिखिए. उसके अलावा यहाँ पे एक चीज है मेमो. मेमो यानी क्या, एक शॉर्ट फ्रेज. हम बोलते हैं ना आई एम राइटिंग अ मेमो और शॉर्ट मेमो, छोटा सा जो एक वर्ड जो आपको हेल्प करेगा. जैसे हम लोग बोलते हैं ना ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू, थैंक यू, तो ये सारे जो वर्ड्स है ना ये आपको एक मेमो शॉर्ट फ्रेज देंगे टू अट्रैक्ट अ बेनिफिट. तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो. छोटा सा अफर्मेशन आपको हेल्प करेगा तो वो लिखिए. आई एम वन विथ मनी, माई मनी लव मी, यूनिवर्स मनी इज फ्लोइंग टू मी. ये बड़ा हो गया, बट ये छोटा कोई अफर्मेशन होगा ना उसको मेमो के फॉर्म में आप यहाँ पे लिख सकते हो. और सिमिलरली नंबर्स, मैंने जैसे बोला सिंबल, आप सब कुछ ऐड ऑन कर सकते हो. जैसे ये है, इस पे देखो मुदास्तान और अलग जो सिंबल्स बने हैं, नंबर्स लिखे हैं. आप स्वस्तिक बना सकते हो, आप ओम बना सकते हो, स्पेसिफिक अमाउंट लिख सकते हो, डेट लिख सकते हो. उसके अलावा ये सारी चीजें जो है आप यहाँ पे सिर्फ खुद का नाम कट कर देना और अकाउंट नंबर कट कर देना और वहाँ पे नया अकाउंट नंबर जो मैंने आपको बोला है वैसा डालना और यहाँ पे बैंक ऑफ यूनिवर्स या जो भी जिसमें भी आप एनर्जी में मानते हो वो लिखना आप यहाँ पे. अभी ये चेक बनाने के बाद आप रखोगे कहाँ पे. अभी आपने जैसे जैक एंड फील के वीडियो में देखा उन्होंने क्या किया, जूठे बराबर वो चेक को लिखते थे. तो द फोकस इज क्लियर, तो ऐसी जगह रखिए जहाँ पे आप उठते वक्त सोते वक्त इसको देख सकते हैं. तो वो आपका विजन बोर्ड हो सकता है, आपके बेड के आसपास हो सकता है या आपके मिरर पे हो सकता है, राइट. अगर आपके पास रेकी बॉक्स है, आपको लगता है कि एनर्जी से ही आपको हील करना है, तो आप रेकी बॉक्स में भी उसको डाल सकते हो. बट मेन चीज है आप उसको लगा के थोड़ी दिन यूटिलाइज करके उसको छोड़ दीजिए यूनिवर्स पे फुलफिल होने के लिए. एनर्जी फ्लोज वेयर फोकस हो. आपका काम क्या है, आपको उसको विजुअलाइज करके उसको क्वेश्चन करना है कि अभी ये चीज मैं कैसे अपनी लाइफ में एड ऑन करूँ, या मैं ऐसा क्या करूँ कि ये अमाउंट मेरी लाइफ में एड ऑन होंगी, अचीव होगी. ये आप आगे का वर्किंग कर सकते हो. बट मेन चीज है इसको आप ये तीनों चारों जगहों पे रख सकते हो जहाँ आप इसको देख सको, ताकि जब जब आप देखो आपको टारगेट क्लियर है कि आपको एग्जैक्टली किस चीज के लिए वर्क करना है. इसको आप हाथ में लेके एक विजुअलाइजेशन प्रोसेस से हम लोग जब जाएंगे लास्ट में हम लोग ये करेंगे, तो आप किसी भी खुद इंडिविजुअली करोगे. आज तो मैं आपसे करवाऊंगी, बट जब भी आप इंडिविजुअली करोगे ट्राई कि आप कुछ इसेंस लगाओ, मेडिटेशन म्यूजिक लगाओ, आप विजुअलाइज करो चीजों को, स्टेप बाय स्टेप जाओ. जैसे मैं आपसे करवा के दूंगी आप वैसे ही करना, एंड ट्राई क्वेश्चनिंग योरसेल्फ. और जो इसके बाद जो भी आपको आंसर्स आते हैं ना उनको लिख लीजिए, तो वो आपको हेल्प करेगी एक्शन लेने के लिए, ठीक है. अभी एक ये और एक तरीका है मैनिफेस्टेशन चेक को यूज करने का, या अवेयरनेस चेक को यूज करने का, जो टोनी रॉबिन्स जो कि फेमस मोटिवेशनल स्पीकर है, अभी के टॉप मोटिवेशनल स्पीकर है, उनकी एक बुक है द मनी. उसमें उन्होंने मेंशन किया है कि वो कैसे ये चेक के मेथड को यूज करते थे. जैसे हमने द सीक्रेट में देखा कि उन्होंने विजुअलाइजेशन, एक्चुअलाइजेशन, इंट्रोस्पेक्शन को यूज किया. जिम कैरी ने विजुअलाइजेशन टेक्निक प्लस इंटेंशन रख के छोड़ दिया और हार्ड वर्क किया, राइट. उसके अलावा टोनी रॉबिन्स क्या करते हैं, उन्होंने बोला सेलिब्रेशन इज द बेस्ट वे टू यूज दिस टेक्निक. यानी क्या, समझो वो क्या करते थे, मैं उनकी बात बताती हूँ, क्योंकि वो खुद के चेक लिखते थे, देन वो पोस्ट करते थे वो चेक खुद के ही एड्रेस पे, खुद के ही लिए. तो जब भी वो चेक डिलीवर होता था, सेलिब्रेट एज इफ वो चेक उनको टच में आया है. यानी ये एक्चुअलाइजेशन का नेक्स्ट स्टेप हो गया, क्योंकि उसमें आप सॉरी विजुअलाइजेशन का नेक्स्ट स्टेप दैट इज एक्चुअलाइजेशन हो गया, एज इफ सच में हो गया है. तो उसमें वो डांस करते थे, सिंग करते थे, चिल्लाते थे, नेबर्स बोलते थे शायद इसको वापस से झटका आया. तो ये चेक्स उन्होंने खुद को बहुत सारे पोस्ट किए थे, और अभी की डेट ऐसी है कि उनको चेक्स ही चेक्स आते हैं. सो यू आर गेटिंग कि ऐसा कुछ
वेट भी आप यूज कर सकते हो, जिसमें आपकी बॉडी इन्वॉल्व हो, जिसमें आपका माइंड इन्वॉल्व हो, जिसमें आपका एनर्जी इन्वॉल्व हो. सो दिस विल हेल्प यू मोर इजीली टू मैनिफेस्ट दिस पर्टिकुलर थिंग. वो पक्का करेगा कि ये चीज आपकी लाइफ में आएगी ही. सो यू कैन इवन यूज दिस टेक्निक ऑफ सेलिब्रेशन बाय टोनी रॉबिन्स. उसके अलावा जैसे मैंने आपको बोला, अभी आपने ये चेक किया है, समझो अभी नेक्स्ट न्यू मून आया है, तो आप क्या करोगे, आपको ये पुराना चेक जला देना है, आपको नया चेक बनाना है. अभी बहुत लोग बोलेगे अगर पूरा नहीं हुआ तो, या कम नहीं पूरा हुआ तो फिर भी आप जलाइए, क्योंकि जलाना इज नॉट जस्ट डिस्ट्रक्शन, इट इज ऑल्सो लिब्रेशन. आप लिब्रेट कर रहे हो वो चेक की एनर्जी को नेक्स्ट चेक के लिए यूनिवर्स में, ताकि आपके डिजायर्स पूरे हो सके. और मैं बोलूंगी आप एटलीस्ट 3 महीने तक तो भी ये टेक्निक यूज कीजिए और फिर मेरे को शेयर कीजिए कि आपको कैसे रिजल्ट आए. नाउ कमिंग टू द गेम चेंजर टेक्निक जो मैंने आपको बताया था. देखिए जैसे ये सारे लोग हैं, ये सारे लोगों ने अपनी लाइफ में अलग अलग वे से यही टेक्निक को यूज करके अबंडेंस अपने लाइफ में लाया है. तो इवन नो वन कैन डू दिस राइट. अगर ये यूज कर सकते हैं तो जिम कैरी के पास कुछ नहीं था तभी उन्होंने ये चेक लिखा था, ओपरा विनफ्री है या बॉब प्रोक्टर, ये सब लोग यही चीजों को बार बार बोलते हैं, बताते हैं, एक्सप्लेन करते हैं. नाउ सब तो यू एंड मी, सो हाउ टू यूज इट. आई शेयर विद यू माय एक्सपीरियंस ऑफ माय फादर. तो उन वो एक सोशल सर्विस में है जिसमें वो एक ट्रस्ट बना रहे, हॉस्पिटल बना रहे ट्रस्ट का. तो दैट इज अराउंड 50 crore प्रोजेक्ट. ओके, एक टाइम ऐसा था कि वो आके एक पूरा बिल्डिंग बन चुका है, लैंड है, सब कुछ है, बट बिल्डिंग का फायर वर्क होने के बाद एक पॉज आ गया. द प्रोसेस वॉज नॉट गोइंग फर्दर क्योंकि डोनेशन नहीं थे, बिकॉज इट्स अ ट्रस्ट चीज और इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, तो डोनेशन वेर नीडेड. तो वो एक टाइम पे आके रुक के एक चीज है. तो जैसे फायर वर्क हो गया तो लोगों ने ऐसा बोलना शुरू किया कि जब आप मशीन होंगे देन वी डोनेट थिंग्स फॉर मशीन. तो या रूम्स बनाऊंगे उसकी कोई सामान के लिए हम लोग पैसे डोनेट करेंगे. बट द मेन थिंग वॉज एवरीथिंग वॉज रिमेनिंग परमिशन लेके बहुत कुछ रह गया था, टाइल्स है, पेंटिंग है, बहुत रह गया था. तो माई फादर वॉज कम्प्लीटली इन टू दैट थॉट कि अब मैं क्या करूँ, अब मैं क्या करूँ. वेन वंस आई एम ही वॉज विजिटिंग दैट पर्टिकुलर प्लेस, इट वॉज आई सपोज 20 minutes फ्रॉम माई मेन होम. तो जब हम लोग ट्रैवल कर रहे थे एट दैट टाइम आई टोल्ड हिम व्हाई डोंट यू यूज ऑल दिस ना मेडिटेशन टेक्निक्स एंड टूल्स, मैं लोगों को सिखाती हूँ, व्हाई डोंट यू यूज इट. एंड ही वाज लाइक कि दिस डोंट वर्क ना, वी नीड टू वर्क फॉर व्हाट एवर यू वांट टू अचीव. ऐसा नहीं होता है जस्ट सिट एंड विजुअलाइज एंड थिंग्स विल कम इनटू लाइफ. एंड आई वॉज लाइक अभी मुझे पता है इसके रिजल्ट अच्छे, मुझे पेशेंट आके बोलते हैं यू टोल्ड अस एंड वी हैव अचीव्ड इट. तो आई वॉन्टेड कि आई वॉन्ट टू टेक हिम आउट ऑफ दिस सिचुएशन. सो वॉट आई डिड इज I started to make him visualize by questioning him. So I whole of the way I was asking him different questions like what amount do you want? He was like, I want at least 9 crore. And why do you want it? I want to make this. I want to make this. And what will happen if this thing happens? अगर वहाँ पे टाइल्स लग जाएगा तो कैसे दिखेगा हॉस्पिटल, अगर वहाँ पे पेंट लग जाएगा तो कैसे दिखेगा, which doctors you are going to employ there, or which people will get help out of there. अगर आप सामान लेने जा रहे हो तो आप किसके साथ जाओगे, नहीं डैड डोंट टेक दैट कार, टेक दिस कार विच विल बी गुड. एंड ही वॉज लाइक नो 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 आई वॉन्ट टू गो इन दैट कार बिकॉज मेरे फ्रेंड्स आ सकते हैं. एंड आई वॉज लाइक दैट फ्रेंड इज नॉट गुड, या ये फ्रेंड को लेके जाइए ये ज्यादा बेटर आपको बिजनेस देगा. तो वट एवर यू वर थिंकिंग इन द रेसिंग ही वॉज विजुअलाइजिंग द फ्यूचर, नहीं ये करेंगे, नहीं ये करेंगे, नहीं ये करेंगे, इसके बाद ये करेंगे, ये करेंगे तो ऐसा हो जाएगा. तो इन डायरेक्टली आई वॉज मेकिंग हिम विजुअलाइज द फ्यूचर. एंड यू वोंट बिलीव विद इन अ वीक ही गॉट अ डोनेशन फ्रॉम मानिकचंद, हाँ भाड़ीवाल मानिकचंद from Pune. He donated 11 CR to that project. And he was, he thought that thought just one day before donating. My father asked him, how did he thought of donating? And he was like, I thought that you called many times and also your project has came to a plateau and itna jo sab kuch kiya wo waste ho jayega. So rather if I donate you right now, you can expand and then further we can see. So he was so happy with that 11 CR team because it has given a moment to construction of that particular hospital. So this is how beautifully visualization techniques work. He didn't even write check, but indirectly, it everything happened. And I am telling you, if you can, he did it once. But his intention was really strong of serving people. He knew his purpose, that he wanted to do it for why, what.
So you get that clarity, do it by yourself, listen to all the stories, and even more, go on school. The stories will inspire you to do by yourself. If they can, even you can, right? Now the game changer. The game changer, the technique I was talking about, it is a 21-day formula. What you have to do is first you have to take a 100-page book. Okay, any book will do. It's okay. Take a 100-page book. Keep it in front of you whenever you visualize and whenever you go through this process. Now, what you have to do is get set go with gratitude. Now, what is this get set go with gratitude is? Why you have to do this for 21 days, I'm telling you, because in 21 days is the key to create a habit, right? So once you get into this habit, then you don't need to do, it will happen, okay? I'm not telling you to stop after 21 days. I'm telling you will do for 21 days continuously, rigorously, then after that, aapko wo habit lag jayegi, waise visualize karne ki, waise cheezon ko dekhne ki, right? So our 21 days, so bhi at least kijiye, aisa hum kar rahe hain. Now, what is the technique get, set, go with gratitude? Get means what, set means what, go means what, and with gratitude, yani kya? Ye pure words mein bhi ye formula hai. So, first word is get. Get up doing giant visualization daily. Meditate kijiye ya visualize kijiye, jaise Jack and Phil ne kiya tha, right? Giant visualization kijiye ki wo paise milne ke baad kya karoge, और उसका क्या आउटकम रहेगा, वो किस किस को हेल्प करेगा, किस वे में आपकी लाइफ को अपलिफ्ट करेगा, क्या होगा नेक्स्ट आफ्टर गेटिंग इट, दैट इज विजुअलाइजेशन. एक्चुअलाइज कीजिए, सेलिब्रेट कीजिए, जैसे कि टोनी रॉबिन्स ने किया था, कि क्या होगा आफ्टर यू गेट इट. एवरी मॉर्निंग आफ्टर यू सी दैट चेक, एटलीस्ट ट्राई टू डू मेडिटेशन, यू कैन गिव एनर्जी टू योर चेक, डू एटलीस्ट फॉर 21 डेज. सेकंड इज सेट. Set yourself a set of questions which you are going to ask yourself daily. It will lead you to achieve your goals. Yani, just like Jim Carrey ne bola tha, it is not just writing a check and go with the family. You need to work hard for it also. Yani, kya? Aap jab kuch goal set karte ho, kuch vibration ko liberate karte ho, to apne aap se waise hi dunya ke log ya opportunities aap tak aayegi, right? Because you are a radio, right? So, agar aap dunya mein waise set karoge, waise hi cheeze aayegi. So, but वो चीजें आने के बाद अगर आपने उस पर एक्टिव नहीं किया तो आउटकम नहीं आएगा, राइट? तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जब भी आप विजुअलाइजेशन करोगे तो एक सेट ऑफ क्वेश्चंस बना लीजिए खुद के लिए, जो आप खुद को पूछोगे कि व्हाट कैन आई डू टू गेन दिस मच अमाउंट ऑफ मनी टुडे, व्हाट कैन आई डू टू गेन दिस मच अमाउंट ऑफ बिजनेस टुडे, व्हाट कैन आई डू टू एड मोर वैल्यू टू माई बिजनेस. ऐसा जो सेट ऑफ क्वेश्चन है ना कि मैं ऐसा क्या करूँ कि ये अमाउंट मेरी लाइफ में आ जाए, ऐसा मैं क्या करूँ कि ये अमाउंट से मैं क्लोज पहुंच जाऊँ, ऐसा मैं क्या करूँ कि ये अमाउंट मेरे फाइनेंशियल इसमें अकाउंट में ऐड हो जाए. ऑलवेज से ऑफ एडिंग, डू नॉट से व्हाट कैन आई डू टू मीट माय नीड्स, है ना? आप नीड के बारे में, पॉवर्टी के बारे में सोचोगे तो पॉवर्टी हो जाएगी. आप यहाँ पे सोचोगे अबेंडेंस के बारे में, फील करोगे एक्सपैंड यूर सेल्फ. सो डिफरेंट क्वेश्चन टू योर सेल्फ. सो यू फॉरगेट, get giant visualization, set yourself questions which will help you introspect, which will help you to see different opportunities in your life, right? Aur uske baad jaise maine aapko bola, conscious mind aapka analysis karta hai, subconscious mind mein aapka kafi kuch store hai. So demand your subconscious mind, question kijiye apne subconscious mind ko ki aisa main kya karu ki ye amount meri life mein manifest ho jaye, अमाउंट मेरे बिजनेस में आज मेरे को दिखे, तो ऐसा मैं क्या करूँ. जब आप बोलोगे ड्यूरिंग विजुअलाइजेशन तो अपने आप से आपको कुछ आंसर मिलेगा, और वो उस पर अगर जब आप कॉन्शियसली एक्ट करोगे तो इनडायरेक्टली यू विल कम टू योर रिजल्ट. जैसे मैंने पहले भी आपको बोला, मनी इज एनर्जी एक्सचेंज इन द फॉर्म ऑफ वैल्यू. मनी क्या है? एनर्जी एक्सचेंज है इन फॉर्म ऑफ वैल्यू. यानी जितनी वैल्यू आप एड करोगे उतने एक्सचेंज में आपको मनी मिलेगा, है ना? क्योंकि एनर्जी क्रिएट नहीं होती, ना डिस्ट्रॉय होती, जस्ट ट्रांसफर. तो आप वैल्यू दोगे एनर्जी के फॉर्म में, मनी आएगा एनर्जी के फॉर्म में. सो सिमिलरली अगर आप तो आपको क्या करना है, आपको अगर आपका इनकम बढ़ाना है, आपको मनी आपके लाइफ में आना है, तो यू नीड टू डू वैल्यू एडिशन, फाइंड योर वैल्यू एडिंग स्ट्रेंथ. यानी क्या, खुद को क्वेश्चन कीजिए कि मेरे में ऐसा क्या खास है कि मैं स्ट्रेंथ ऐड कर सकूँ, है ना? वैल्यू एडिशन कर सकते हो. इवन इफ यू आर हाउस वाइफ, ना, यू कैन एड वैल्यू टू योर वर्क. आप अपना जो भी काम कर रहे हो उसमें भी उनको जैसे अच्छे से बहुत एक्टिवली करोगे ना, तो इनडायरेक्टली यू विल चेंज योर वाइब ऑफ होल हाउस.
आप एक दिन करके देखिए, जब आप करते हो ना तो इनडायरेक्टली जो अर्निंग मेंबर्स आपकी फैमिली के उनको फील गुड होगा तो वो वर्क में अच्छा करेगी, तो दैट विल ब्रिंग प्रोग्रेस टू देम, मनी टू देम, इनडायरेक्टली दैट विल एडेड टू योर वेल्थ. तो वैल्यू एडिशन सिर्फ काम पे नहीं है, काम यानी आप जो भी एक्टिविटी करते हो गिव योर 100% टू इट तो आपको वो काम आएगा. फॉर एग्जाम्पल जॉब करते हो तो एड वैल्यू टू योर ऑर्गेनाइजेशन तो आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट होगी. सोसाइटी हेल्प पर अभी आप देखिए स्पेसिफिक प्लम्बर या स्पेसिफिक इलेक्ट्रिशियन को ही हम लोग क्यों बुलाते हैं, क्योंकि वो अच्छी सर्विस देते हैं. अच्छी सर्विस यानी दे आर एडिंग वैल्यू टू देयर सर्विस. तो इनडायरेक्टली आप भले ही वो ज्यादा पेमेंट मांगे बट आप उनको देख के काम करवाते हो क्योंकि ही इज द बेस्ट, है ना, वैल्यू एडिशन करे. सिमिलरली आप अपनी लाइफ में अपने बिजनेस में क्या वैल्यू एडिशन करोगे उसके बारे में सोचिए. जैसे आप मोर वैल्यू ऐड करोगे आपको मोर अमाउंट ऑफ मनी मिलेगी, क्योंकि वैल्यू इज इक्वल टू मनी, राइट. नाउ थर्ड इज गो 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 एंड एक्ट नाउ. गो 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 एक्ट नाउ यानी क्या, एक बहुत ये जो लेडी है सारा ब्लैकली और ये है ओनर ऑफ पैंट्स, ये सेल्फ मेड बिलियनर है यूएसए की, सिंगल लेडी बिलियनर अब वो टाइम की. तो व्हाट शी डिड इज, और इसकी स्टोरी से आप क्यों इंस्पायर होंगे, गो वॉच हर स्टोरी ऑन यूट्यूब, शी इज अमेजिंग. वो स्टोरी जो उसकी लाइफ की है दैट इज सुपर्ब, इट विल टेल यू व्हाट कैन यू डू टू मेक योर बिजनेस सक्सेसफुल. कितने एफर्ट्स उसने डाले हैं, किस किस रास्ते से वो गई है और क्या क्या उसने नहीं किया है. You need to do whatever it takes to achieve your goals. अगर आप वो करने के लिए तैयार हो ना कि कुछ भी आए, I'm ready to take any challenges, तो वो जो आपने सोचा है ना वो आप अचीव कर ही पाओगे. Now here what she did is, Pants करके उसकी कंपनी है जो शेफ वेयर पे वर्क करती है. जैसे आप इस साइड देख सकते हो शेफ वेयर से हम क्या, जैसे पहले वो जॉब पे थी तो उसने क्या किया कि जिस जॉब पे से उसको निकाला गया था तो उसकी थॉट की ना, जैसे मैंने बहुत सारे लोगों को बोला है कि ग्रैटिट्यूड वाले हमारी जर्नी में कि राइट ग्रैटिट्यूड फॉर वॉट एवर यू ऑलरेडी हैव. तो क्या होता है जब ऐसी कोई एडवर्सिटी लाइफ में आती है ना तभी आप ये जो ग्रैटिट्यूड जर्नल आपने लिखा है दैट विल हेल्प यू टू ओवरकम दिस काइंड ऑफ सिचुएशन, है ना. कभी कुछ हो जाता है जैसे कोविड आ गया तो दैट एडवर्स सिचुएशन में से निकलने के लिए ये बुक आपको हेल्प करती है. खुद की लिखी हुई ग्रैटिट्यूड जर्नल, तो इसने भी एक टाइम पे ग्रैटिट्यूड जर्नल लिखा था जिसमें इसने लिखा था कि फ्यूचर में अगर कभी टाइम मिला तो ये करेगी वो करेगी. तो उसने वो पेजेस खोल के देखे और बोला कि शायद यही मेरा टाइम है वर्क करने के लिए. तो उसने क्या किया कि उसको उसकी स्ट्रेंथ निकाली कि मेरे कपड़ों में ज्यादा इंटरेस्ट है, आई कैन वर्क ऑन दिस सेक्शन, आई वॉन्ट टू वर्क फॉर वुमेन. तो उसने अलग अलग चीजें अपनी स्ट्रेंथ की थी. उसके बाद उसने डिसाइड किया ओके आई वर्क ऑन दिस. उसने जैसे अंडर गारमेंट सेक्शन है तो उसने उस पर वर्क किया. तो उसने देखा कि ये सेक्शन में जैसे लेडीज इंटरनल जो भी पहनती है उसका रिफ्लेक्शन उनके आउटवर्ड क्लोथ पे आता है जो कि नहीं आना चाहिए. तो इसलिए उसने सोचा ऐसा कोई क्षेत्र डिजाइन होना चाहिए कि क्लोथ एकदम कंफर्टेबल हो जाए एक लेडी के लिए. तो उसने ये शेप ड्रेस डिजाइन किए. अभी तब तक तो ये शेप ड्रेस नहीं थे मार्केट में तो हाउ कैन शी लॉन्च इट. तो उसने क्या किया टू द हाइट्स ऑफ एक्सटेंट की पर्सन जा सकता है, उसने सोचा कि जिसके आउटलेट से जो लेडी के आउट ऑफ यूएसए अलग अलग जगहों पे तो मैं उसको अप्रोच करती थी तेरे आउटलेट में मेरे ये प्रोडक्ट को डिस्प्ले कर. तो शी वेंट टू दैट लेडी, शी कॉल्ड हर ऑलमोस्ट एवरी डे एंड फाइनली वो लेडी ने परेशान होकर उसको बुला लिया. Now she didn't had any model to ना display और उसको लगा models के ऊपर अगर नहीं उसको समझ में आ गया तो मेरी डील ना cancel हो जाए. I'm getting just one opportunity and I have to give my 100%. तो इसने क्या किया, she called her उनके सामने उनको बोला कि can you just walk in with me to the washroom, आप मेरे साथ washroom तक आओगे क्या, then I'll display you my product. So the lady was meeting her for the first time and she was like ये क्या बोल रहा है ऐसा, but she was very firm, please do this for me and you'll understand what I'm talking about. So ye sara unko leke gayi, she wore a dress first and showed ki how it looks, then she went inside changed wearing her shapewear product and came out and the change was visible to that particular lady and she was so happy that she decided to put her product in all her 7 outlets and now it was turn of sara. Abhi sara isi pe nahi rukti, usne kya kiya, उसने जैसे पहले खुद को एज अ मॉडल डिस्प्ले किया था इन फ्रंट ऑफ दैट लेडी, नेक्स्ट शी वेंट होम, शी कॉल्ड ऑल हर फ्रेंड्स लिविंग इन दैट पर्टिकुलर सिटी जहाँ जहाँ पे ये आउटलेट थे, उनको बोला मैं तुमको पैसे दूंगी
यू गो टू स्टोर एंड बाय दोस प्रोडक्ट आउट ऑफ स्टॉक हो जाने से ये, क्योंकि देन दैट लेडी विल सी, जिसका जो ओनर थी उसको लगेगा कि यस दिस प्रोडक्ट हैज दैट वैल्यू. पहले वो पैसे देती गई सारा, देन शी डिडंट हैड मनी, बट धीरे धीरे जो लोग बाय कर रहे थे या आउट ऑफ स्टॉक हो रही थी चीजें, तो लोगों को लग रहा था अच्छा ये बहुत अच्छा होगा इसीलिए तो सब बाय कर रहे. तो धीरे धीरे लोगों को उसका इम्पोर्टेंस समझने लगा एंड धीरे धीरे वो मार्केट उठने लगा. तो म्यूजिकल लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, इवन जहां जहां पे उसकी वो जो आउटलेट्स में प्लेसिंग उसको दी गई थी वहां वहां पे उसने लिटरली खुद का फोटो विद द शेपवेयर एंड विदाउट द शेपवेयर, उसने खुद के फोटोग्राफ्स को, खुद के हिप्स को, सारी इमेजेस को पोस्ट किया हुआ था, बड़े बैनर्स में लगाया था ताकि वो डिफरेंस लोग देख पाए और चीजों को खरीद पाए. तो दिस वॉज द पैशन ऑफ हर. इतने हार्डली उसको उसका गोल अचीव करना ही था, इतने लिमिट तक उसने सारी मेहनत की और भी उसकी जर्नी काफी बड़ी है. बट द मेन पॉइंट हियर इज द वे शी एक्टेड ऑन एवरी अपॉर्चुनिटी शी गॉट. शी गेव हर नॉट जस्ट 100, शी गेव हर 200%. शी थॉट आउट ऑफ द बॉक्स एंड नाउ टुडे शी इज अ बिलियनर. तो आप सोचिए जो इस टाइम पे जॉब से निकाली गई, नाउ शी इज अ बिलियनर. शी कैन डू इट इवन यू. बट उसके लिए एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इफ यू आर रेडी टू डू दैट हार्ड दैट स्मार्ट वर्क लाइक शी, जिम केरी या जैक कैंटवेल, जिन्होंने भी किया है उन्होंने विदाउट मेहनत नहीं किया, सिर्फ चेक लिखने से नहीं किया, चेक के बियॉन्ड भी बहुत सारी चीजें हैं जो चेक से जस्ट स्टार्ट होती है. सो डू वॉच हर वीडियो, गेट इंस्पायर्ड एंड डू थिंग्स विच कम्स इन योर वे आफ्टर राइटिंग दिस चेक. What's meant for you will find you even if you feel like it has already passed. यानी अगर आपका कभी चेक वर्क नहीं किया या आपको लग रहा है कि अरे कुछ नहीं हो रहा है, 3 दिन हो गए, 4 दिन हो गए, but you have patience. अभी आपको क्या करना है, चेक लिख के विजुअलाइज करके उसको सरेंडर करना भी तो है यूनिवर्स पे, और वो काम यूनिवर्स का है कि किस वे में आपको देगा. जैक कैंड फेल को भी पहले 30 डेज तक कोई रिजल्ट नहीं है, बाद में एकदम सारे चेटा में लगे, राइट. तो सिमिलर कैन हैपन विथ यू. सो हैव पेशेंस, कीप ट्रस्ट, बिलीव इन इट. And do doing this manifestation techniques. How to apply? Choose, set, create, कीजिए certainty लाइए कि exactly आपको क्या चाहिए. Set up, attract and release. अगर फिर भी नहीं होता है तो check on your blockages. Blockages क्या हो सकते हैं, आपके emotional setbacks. जैसे मैंने last time आपको बताया था कि कुछ आपके emotional factors होते हैं जो life में आपको पीछे खींचते हैं. Not just in money section, in your इमोशनल सेक्शन, पास की कुछ एंगर, कुछ ग्रजेस, कुछ गिल्ट, कुछ फियर, ऐसा कुछ सेल्फ एंगर, ऐसा कुछ होगा तो उनको चाहिए तो डिसॉल्व कीजिए, क्योंकि वो आपकी गोल्स में बहुत बड़ा ब्लॉकेज बन गए हैं. फिर मनी ब्लॉकेजेस, यानी मनी के बारे में आपकी जो बिलीफ रहती है, जो हमारे पेरेंट्स से हमको मिलती है या लोगों से हमने सुना है, तो वो जो बिलीफ है कि मनी अच्छा नहीं है, अगर जिसके ज्यादा पैसे वाले लोग कम पैसे वालों को परेशान करते हैं, या मनी अचीव करने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत हार्डवर्क करनी पड़ती है या रॉन्ग रास्ते यूज करने पड़ते हैं, तो ये सारे जो आपका बिलीफ सिस्टम है शायद वो भी आपको कहीं ना कहीं पे रोक रहा होगा. तो इन वन साइड यू वॉन्ट मनी एंड इन वन साइड यू हैव अपोजिट बिलीफ टू मनी, तो वो कभी आपको आगे बढ़ने ही नहीं देगा. तो अगर आपकी गोल अच्छी नहीं हो रही है तो डेफिनेटली डू चेक ऑन ऑल ऑफ दिस. जैसे मैंने आपको बोला, इमेजिन योरसेल्फ एज अ बोट, आपकी लाइफ को बोट की जैसा इमेजिन कीजिए. आप मैनिफेस्टेशन टेक्निक यूज कर रहे हो, आप ग्रेटिट्यूड यूज कर रहे हो, आपको पर्पस पता है क्यों कर रहे हो, तो वो आपको बोट को आगे खींचेगा. बट सिमिलरली देयर विल बी मेनी फैक्टर्स, एंगर, हेट्रेड, गिल्ट, सेल्फ सैबोटेज, और इसका पास्ट कोर्स आपके दिमाग में चल रहा है अभी तक, या फाइनेंशियल जो लॉसेस हो गए हैं को कहीं पे, तो वो सारी चीजें इनडायरेक्टली आपकी खिंचती रहेंगी. तो ट्राई न्यूट्रलाइजिंग ये, डिसॉल्विंग ये, मेनी अदर टेक्निक. एक है होपोनोपोनो टेक्निक. अगर आप होपोनोपोनो टेक्निक एक जनरल टेक्निक है जो आपका बॉन्ड अच्छा कर सकती है किसी के भी साथ. जैसे मैंने आपको बोला, अगर आपके पास किसी के पास पैसे अच्छे हैं तो आप उनको भी ये हीलिंग दीजिए ताकि उनके पास पैसे आए आपको देने के लिए, राइट. आप अपने बिजनेस में ग्रोथ नहीं हो रही, आप ये हीलिंग टेक्निक अपने बिजनेस के लिए यूज कर सकते हैं. उसके अलावा ये हीलिंग टेक्निक आप आपके रिलेशनशिप पे यूज कर सकते हैं विथ मनी, है ना. और तो आप मनी के नोट को रख सकते हैं, आप चेक के ऊपर ये सारे स्पेल्स लिख सकते हैं इन फॉर्म ऑफ अफर्मेशन ऑन द बैक साइड ऑफ योर चेक. तो आप अलग अलग वे में हीलिंग टेक्निक यूज कर सकते हैं मनी के साथ अपना रिलेशनशिप अच्छा करने के लिए. एंड जैसे मैंने बोला, गेट सेट गो,
विथ ग्रेटिट्यूड. ग्रेटिट्यूड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप आज खुश नहीं हो तो आप खुशी कैसे अट्रैक्ट करोगे, है ना? तो जो स्टेट में आप आज हो वही आप फ्यूचर में अट्रैक्ट करते हो. तो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. बी ग्रेटफुल फॉर एवरी पेनी यू आर यूजिंग टूडे. आप पैसे देते हो तभी ग्रेटिट्यूड के साथ दो, थैंक यू फॉर द मनी आई एम यूजिंग टूडे. अगर आपको पैसे वापस मिलते हैं तो आप ग्रेटफुल फील करो, थैंक यू फॉर दिस अबंडेंस वेल्थ आई एम गेटिंग, राइट? थैंक यू फॉर द मनी विच इज सर्विंग मी, मेरे किड्स के लिए, मेरे घर के लिए. ये जो मनी एक अलग फॉर्म में मेरे को लाइफ ईजी बना रहा है. सो आई एम ग्रेटफुल फॉर एवरी पेनी आई एम यूजिंग. तो आप जब ग्रेटफुल होते हो ना तो आप एक एनर्जी को गैदर करते हो जो एक वे में ये सारे जो आप एक्स्ट्रा टेक्निक्स यूज कर रहे हो ना उनको हेल्प करेंगी रेंडर करने के लिए. और प्लस एक स्माइल इंस्टेंटेनियसली आपके फेस पे लाती है, राइट? सो यू फील हैप्पी, यू फील ग्रेटफुल, यू फील फुलफिल्ड एंड सेटिस्फाइड एट दैट वेरी मोमेंट इटसेल्फ. यही ग्रेटिट्यूड का मैजिक है. वो फ्यूचर की बातें नहीं करता है, वो अभी ये मोमेंट की ही बात करता है. तो लेट्स गेट, जैसे मैंने आपको बोला कि अभी हम लोगों ने चेक तो लिख किया है, तो वी डू अ शॉर्ट प्रोसेस ऑफ मेडिटेशन जो मैंने आपको बोला था. तो आप क्या कीजिए, अभी आप अपने चेक को आपके हाथ में लीजिए. अब चेक को अपने हाथ में लीजिए. ठीक है, थोड़ा पीछे हो जाइए. So nothing happens at first, it's over the process. It's not a meditation. हम लोग एक manifestation technique करेंगे या हम लोग एक visualization technique करेंगे जो आपको रोज करनी है वो चेक देखने के बाद. इट इज जस्ट अ ट्रायल की आपको हेल्प करेगा कि एग्जैक्टली आपको क्या प्रोसेस करनी है खुद के साथ. तो आप अभी ये टेक्निक मेरे साथ कीजिए ताकि आप ये कर पाओगे आगे जाके भी, राइट? सिट बैक. आप अपने चेक को होल्ड कीजिए आपके हाथों में, अपनी आंखें बंद कीजिए. अभी मैंने एक वर्कशॉप लिया था स्कूल में जिसका एक एक्सपीरियंस बताती है. दो तीन लड़कियां थी मेरे साथ और लड़की, तो उसमें एक लड़की को जब मैं मेडिटेशन करा रही थी, ये टाइम लाइन विजुअलाइजेशन, तो उसमें क्या हो गया, ऑल ऑफ अ सडन शी थॉट शी वाज अबाउट टू क्राई, फीलिंग सो मच इमोशन ऑन हर फेस. और अचानक से वो कॉन्शियस हो गई थी, अरे सब मेरे पास देख रहे होगी, कैन शी ओपन हर वन आई एंड सॉ एवरीवेयर अराउंड. तो आपको समझा क्या हो गया, शी इंस्टेंटेनियसली ब्रोक दैट ना एनर्जी सिस्टम, वो कहीं पे थी और वहां से तुरंत ड्रॉप हो गई. So don't do this with yourself. Just stay in that moment, enjoy that moment. अगर आपको चाहिए तो आप कुछ ब्लाइंड फोल्ड कर लीजिए, आप कैमरा ऑफ कर सकते हो, बट ये प्रोसेस को आप एंजॉय कीजिए विथ ऑल योर हार्ट एंड विथ ऑल योर एनर्जी. ठीक है, सो गो थ्रू दिस प्रोसेस. सो टेक योर चेक इन योर हैंड, बैक, क्लोज योर आईज, टेक अ डीप ब्रेथ इन and breathe out. Take a deep breath in and breathe out. जब भी मैं आपको खड़े रहने के लिए बोलूंगी आप खड़े हो जाना without opening your eyes. Take a deep breath in and breathe out. Take a deep breath in and breathe out. Now just stand up with the check in your hand. अपने चेक को हाथों में लेके खड़े हो जाइए. Keep your eyes closed. अपनी आंखों को बंद ही रखिए. Now hold your check close to your heart. अपने हार्ट की तरफ अपने चेक को closely पकड़िए. As if you are hugging that check. Take a deep breath in and breathe out.
बचपन से लेकर अभी तक आपने मनी को हर अलग फॉर्म में यूज किया है. मनी हैज हेल्प यू टू सर्वाइव. आज जो आप अभी हो उसके लिए कहीं ना कहीं मनी रिस्पॉन्सिबल है. इट हैज फुलफिल्ड मेनी नीड्स ऑफ योर्स. आपके आपके पेरेंट्स के, आपके बच्चों के, आपके फैमिली के, आपके रिलेटिव के सारे नीड्स को मनी कुछ ना कुछ वे में फुलफिल करके आ रहा है. सो जस्ट बी ग्रेटफुल टुवर्ड द मनी यू हैव बीन यूजिंग टिल द डेट. Feel grateful for every penny you have been using till date. Take a deep breath in and breathe out. Just get clear. हम यहाँ पे इस लाइफ में थोड़े टाइम के लिए आए हुए हैं. We are here for such a short amount of time. You got to go for it. आपको अपने लाइफ में जो भी अपॉर्चुनिटीज आते हैं तो यही वो मोमेंट है जिस पे आपको वर्क करना है. यही मोमेंट आपके हाथ में है. यही एक मोमेंट आपकी पूरी लाइफ को चेंज कर सकता है. लिव दिस मोमेंट. टेक अ डीप ब्रेथ इन एंड ब्रीद आउट. एज यू ब्रीद इन इमेजिन गॉड्स वेल्थ इज सर्क्यूलेटिंग इन योर लाइफ. भगवान की अपार धन संपदा आपके लाइफ में फ्लो हो रही है. इमेजिन अबेंडेंस ऑफ हेल्थ. इमेजिन अबेंडेंस ऑफ लव. इमेजिन अबेंडेंस ऑफ इकोनॉमी. इमेजिन अबेंडेंस ऑफ स्ट्रेंथ. इमेजिन अबेंडेंस ऑफ वेल्थ फ्लो टू यू इन अबेंडेंस ऑफ अबेंडेंस. इमेजिन कीजिए भरपूर सेहत, प्यार, समृद्धि, शक्ति आपकी लाइफ में फ्लो हो रही है. इमेजिन इट्स फ्लो इन अबेंडेंस एंड इन मल्टीपल्स. इमेजिन दैट फ्लो फ्रॉम द इनफाइनाइट इंटेलिजेंस, फ्रॉम द इनफाइनाइट अबेंडेंस. यू आर वन विद गॉड एंड गॉड इज एवरीथिंग. आप परमात्मा से एक रूप हो रहे हो. टेक अ डीप ब्रेथ इन एंड ब्रीद आउट. आई रिलीज ऑल ब्लॉक्स टू अट्रैक्टिंग मनी. आई रिलीज all blocks to attracting money. Opportunities are coming to me now. Opportunities are coming to me now. I am receiving a surplus of money now. मैं भरपूर मनी को रिसीव कर रहा हूँ. Prosperity मेरी लाइफ में आ रही है. समृद्धता मेरी लाइफ में आ रही है. I am abundant in all areas of my life. मेरी लाइफ के हर एक एरिया में मेरे को समृद्धता फील हो रही है. I am worthy of health, wealth and love. I am worthy of health, wealth and love. It is easy to earn, keep and grow my wealth. मेरे लिए पैसे संभालना, earn करना और उनको grow करना काफी आसान है. मैं आभार व्यक्त करता हूँ सारे पैसों को जो मैं आज तक यूज करते आया हूँ. Money flows to me easily and frequently. I respect my abilities to generate wealth. It is safe for me to be rich. My wallet is overflowing with money. I am capable of overcoming any money obstacles that stands in my way. I am one with money and money is one with me. I attract money in doing what I love to do. Be grateful. Take a deep breath in
and breathe out. Take a deep breath in and breathe out. आप जब भी कुछ बड़ा करते हो तो इनडायरेक्टली वो आपका एक बिगेस्ट टूल बन जाता है टू कम्बैट सेल्फ डाउट. जो खुद के लिए मन में डाउट है ना, उसको कम्बैट करने के लिए आपको वो आपका एक बड़ा मूव हमेशा हेल्प करेगा इन योर फ्यूचर जर्नी ऑफ अबंडेंस. तो आज ही का वो दिन है आपके पास. व्हाट मैटर्स टू यू बियॉन्ड यू, आपके लिए क्या मैटर करता है बियॉन्ड खुद से. What are you passionate about? आप किस चीज के लिए passionate हो? What makes you cry? What you are really good about? What can you do to add value to your business? What can you do to add value to your society, to your family members? आप ऐसा क्या कर सकते हो कि आप अपने business के लिए value add कर सको in your life, in your future, for your family, for yourself, for your own good. What can you do to add that money to your money? What do you exactly want and what do you feel will help you to achieve it now, today? Which people around you will help you to achieve that now, today? What actions will you take to achieve your goal today? आप आज क्या actions लोगे? कौन से लोग आपको help करेंगे? Exactly आपको चाहिए क्या है आज के पूरे दिन में? आज के ऐसे तीन actions आप क्या लोगे कि जिससे आप अपने goals के और पास में आ जाओगे? Take a deep breath in and breathe out. As you are clear now, I want you to command your subconscious mind. Say to yourself, I now command my subconscious mind to direct me, adding value to my life, to life of people around, to my business, to my prosperity, by giving me the strength, the emotion, the persuasion, the humor, the prosperity, whatever it takes to help them change, to help me change my life forever. मैं command करता हूँ मेरे subconscious mind को to help me कि मैं किस तरीके से value add करूँ खुद के life को, लोगों की life को, मेरे आजू-बाजू के लोगों की life को, मेरे business को, by giving me the strength, the shakti needed है, जो emotions needed है, जो मेरे में कसर needed है, जो मेरे में prosperity needed है, whatever it takes. जो कुछ भी चाहिए मेरा ये अबेंडेंस का गोल अचीव करने के लिए, वो आज मैं डिमांड करता हूँ मेरे सबकॉन्शियस माइंड से, टू एक्सप्लोर, टू एक्सपोज इटसेल्फ एंड टू डायरेक्ट मी टू मेक माय गोल अचीव. आई नाउ कमांड माय सबकॉन्शियस माइंड टू डायरेक्ट मी हेल्पिंग मायसेल्फ एंड पीपल अराउंड मी टू एड वैल्यू टू माय बिजनेस by giving me the strength, the emotion, the persuasion, the humor, the prosperity, whatever it takes to help me change my life and help people around me. मैं मेरे subconscious mind को command करता हूँ कि to help me, to direct me, कि किस way में मैं value add करूँ खुद के life में, मेरे business में, मेरे आजू-बाजू के लोगों में, ताकि मैं खुद के लिए एक स्ट्रेंथ जनरेट कर सकूं, एक इमोशन ला सकूं, एक प्रॉस्पेरिटी ह्यूमर ला सकूं, ताकि मैं मेरे लाइफ को बेटर बना सकूं, मेरा ये मनी का जो गोल है वो मैं आज अचीव कर सकूं. आज पूरे दिन में मैं ऐसा क्या करूं कि ये मेरा गोल मेरे से अचीव हो जाए. टेक अ डीप ब्रेथ इन एंड ब्रीथ आउट. So what matters to you beyond you?
आज आप क्या करने वाले हो, आज आप किन लोगों से मिलने वाले हो, व्हाट इज गोइंग टू ऐड वैल्यू टू योर बिजनेस, आपके बिजनेस में आपके गोल की तरफ आपके आज के नए 3 स्टेप्स क्या होने वाले हैं, व्हाट आर यू गोइंग टू वर्क फॉर ऑन 3 थिंग्स टुडे. थिंक अबाउट योर वर्क, व्हाट वैल्यू कैन यू ऐड. टेक अ डीप ब्रेथ इन एंड ब्रीद आउट. Take bigger steps which you have not taken before. Think about the bigger aspect of it. More value will give you more money. More bigger steps will guide you more closer to your goals. Think big. Take a deep breath in and breathe out. Now it is the time to give gratitude to the money you have been losing till date. आज तक जो आपने money use किया है अलग अलग way में, ये time है उसको gratitude देने का. Feel gratitude for any 3 aspects of your life which has been served by money. कोई भी 3 आपके life के जो aspect है वो money की वजह से easy हो गया है, तो उसके लिए money को gratitude दीजिए. It can be your health, it can be your career, it can be your parents' health, it can be your family, it can be your materialistic goals, it can be anything. It can be a simple mobile of yours, to your camera, to your fan rolling in your room right now. Be grateful for every penny you have been using since your childhood. I'm grateful for the money serving me. I'm grateful for the abundant wealth I have been received till now. I'm grateful for my parents for serving me through this beautiful abundance, money and wealth. I am grateful. Whenever you are feeling grateful and you are full with it, whenever you feel like, open your eyes with a big smile. I hope you have enjoyed this visualization technique. इसमें हम कुछ अलग अलग processes से गए, जैसे first हम लोगों ने किया कि हम लोग मनी को लेकर कितना ज्यादा ग्रेटफुल है ऑलरेडी जो हम लोग यूज कर रहे हैं, राइट. हम लोगों ने पहले ब्रीदिंग टेक्निक किया, हमने चेक को खुद के क्लोज पकड़ा, फिर उसके बाद हम लोगों ने प्रेजेंट स्टेट को देखा, फिर उसके बाद हम लोगों ने आप चेक को किस तरीके से ना यूज, जैसे अफर्मेशन थे चेक के, हम लोगों ने वो अलग अलग अफर्मेशन यूज किए, फिर उसके बाद अफर्मेशन के बाद हम लोग शिफ्ट हुए कि आज हम लोग क्या कर सकते हैं कि टू अचीव आवर गोल्स, खुद को डिफरेंट सेट ऑफ क्वेश्चन पूछे एंड लास्ट में वी एंडेड विद ग्रैटिट्यूड, राइट. तो ये सारे स्टेप्स आप खुद भी खुद के लिए बार बार बोल सकते हो, ये टेक्निक कर सकते हो, और जब भी ये टेक्निक करोगे खुद को क्वेश्चन पूछो कि आज मैं ऐसे 3 स्टेप्स क्या लूं, और वो 3 स्टेप्स को जो मैंने आपको बोला 100 पेजेस की एक बुक लीजिए, उसमें वो 3 स्टेप्स को मेंशन कीजिए और उसके ऊपर एक्ट कीजिए बिना ज्यादा सोचे, क्योंकि जब आप सोचते हो तो इनडायरेक्टली आप उसको ब्लॉक कर देते हो. जब आप स्टेप्स लेते हो तो आप सारा के जैसे एक अलग फ्रिक्वेंसी जोन में चले जाओगे, आपके एक्शन की आपकी फ्रिक्वेंसी को एक वास्ट लेवल में चेंज कर सकते हैं. सो कैरी दैट बुक फॉर 21 डेज. आप जब रोज विजुअलाइजेशन कीजिए, विजुअलाइज करने के बाद आपको जो आंसर मिलते हैं, जो 3 स्टेप्स आप आज अपने गोल की तरफ लेने वाले, उसको मेंशन कीजिए, उस पर एक्ट कीजिए एंड देखिए फिर किस वे में ये चेक आपके लिए भी वर्क करेगा, राइट. सो दिस वाज 21 डेज
टेक्निक गेट सेट गो विद ग्रेटिट्यूड गेट अ जाइंट विजुअलाइजेशन उसमें खुद को सेट कीजिए सेट ऑफ क्वेश्चन खुद को पूछिए देन उसके बाद गो ड्राइविंग आउट doing all the things which you have thought during meditation उसके ऊपर action लीजिए and last की gratitude for you, what you are already being using right so now it's my turn to take energy exchange from you because I have been teaching you this much I want you to exchange energy with me now what is it about जैसे अगर मैं कोई सीन शो करती हूँ तो कल जाके उसका ट्री बनना तो सिमिलरली आप यहाँ पे मनी मैनिफेस्ट करें तो उसके लिए आपको भी कुछ ना कुछ एनर्जी सीन करनी पड़ेगी आज ही आपके चेक को मैनिफेस्ट करने के लिए कल जाके जब वो बड़ा ट्री बनेगा उसमें से तो एक आप कर ही रहे हो विजुअलाइजेशन राइट विजुअलाइजेशन से आप एनर्जी में लेवल पे एक सीड शो कर रहे हो कल जाके उसका मैनिफेस्टेशन होगा राइट वैसे ही एक रैंडम एक्ट ऑफ काइंडनेस कर सकते एक पर्सन को खाना खिलाते उसके अलावा आप मनी को रोज जब ग्रेटिट्यूड देते हो ना तो भी इनडायरेक्टली आप कॉन्स्टेंटली एक्सचेंजिंग एनर्जी हाँ टू मैनिफेस्ट योर फ्यूचर सिमिलरली आप जैसे डे इन डे आउट मनी स्पेंड करते हो लेते हो तभी भी उनको ग्रेटिट्यूड दोगे तो दैट विल बी ऑल्सो अ मनी एनर्जी एक्सचेंज सो टूडे गिव कमिटमेंट मुझे बताइए कि एग्जैक्टली आप क्या करने वाले हो इन टर्म्स ऑफ मनी या एनर्जी एक्सचेंज सो गिव कमिटमेंट बिफोर यू लीव अ साइट ऑफ गोल जिसको मैं मानती हूँ कि आज करोगे अभी बताओगे कि एग्जैक्टली किस वे में करने वाले आपको चेक भी क्यों लाने लगा क्योंकि अभी आप लिखोगे ना ड्यूरिंग वीडियो तो वो आप लिख लोगे बाद में आपसे लिखने ही होता है बहुत बार वही उसके अलावा जो विजुअलाइजेशन मैंने अभी आपसे करवाया मैंने वो ये मंथ का अगर आप नहीं भी करोगे तो भी दैट विल सर्व बट अगर आप 21 डेज रोज करते हो दैट विल गिव अ वेरिड वे ऑफ एक्शन टू यू टू मैनिफेस्ट योर गोल So do that manifestation technique for 21 days और देखिए कि आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आते हैं and do definitely share with me in my group जैसे on WhatsApp अगर आप अटैच नहीं हो तो आप हमारे कोर ग्रुप को अटैच हो सकते हो ताकि फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आपको चाहिए वो ये ग्रुप से आपको मिल सकते हैं माइंडफुलनेस बाय डॉक्टर श्वेता अमित भंडारी WhatsApp पे एक ग्रुप है जो कि फुल हो गया है तो नेक्स्ट ग्रुप बनाया है ताकि दोनों ग्रुप में सेम इन्फॉर्मेशन शेयर होगी तो प्लीज डोंट गेट एडेड टू बोथ द ग्रुप स्टे इन ओनली वन ग्रुप एनी ऑफ देम एंड थैंक्स टू नीता मैम शी हैज बीन गाइडिंग मी थ्रू आउट व्हाटएवर आई एम डूइंग राइट नाउ शी इज माय काइंड ऑफ बैकबोन टू व्हाटएवर आई एम स्पीकिंग टू यू राइट नाउ शी इज द लेडी शी कांस्टेंटली मोटिवेट इंस्पायर यू कैन डू इट यू कैन शेयर इट डू इट नाउ इट इज गुड एंड इट इज नाइस कंटेंट यू कैन डिलीवर इट यू कैन एड वैल्यू टू पीपल्स लाइफ सो She is really a nice person to get motivated from. And you can even follow me on Facebook pages of mine, जो कि है Magic of Gratitude. आप मेरे Dr. Shweta Homeopathic and Healing Center की इधर भी join कर सकते हो या मेरे main page को भी join कर सकते हो उसके अलावा ये जो अभी हम लोग session ले रहे हैं इसका video post होगा YouTube पे जहाँ पे मेरा चैनल है माइंडफुलनेस बाय डॉक्टर श्वेता तो आप वहाँ पे जाके भी उसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नए नए वीडियोस वहाँ पे देखते आएंगे उसके अलावा मेरा इंस्टाग्राम पे भी प्रोफाइल है तो आप उसको जाके भी फॉलो कर सकते हो माइंडफुलनेस बाय डॉक्टर श्वेता एंड थैंक्स टू ऑल ऑफ द टीम फॉर सपोर्टिंग द यूनिवर्सल हीलिंग टूल ग्रुप फ्रॉम स्वप्निल सर जो कि हमारे कॉन्स्टेंट एनर्जी पोर्ट है जहाँ से हमको एनर्जी मिलती है ये सब कुछ करने की To Swati ma'am, Shailaja ma'am, Avni and Neeta ma'am and Daksha ma'am, thank you to all of you for being such a wonderful person to support me to like conducting this kind of session. So thank you so much and thank you all of you for joining in for this special session of mine, New Moon Ritual, Abundance Check Ritual. I hope ki aap sab logo ke desires, goals, saare sab kuch fulfill ho aur aap achche achche feedbacks mere ko supply karo aur next time jab main ye session do to unme main aap logo ki koi stories share karu. So definitely do share with me your stories of manifestation. Aapne kis tarike se check banaya, kya banaya, aapke jo bhi doubts hai aap group mein pooch sakte ho, comments mein pooch sakte ho, which will even help other people who are not asking. So do go view the video on YouTube and inspire other people, share with other people. So thank you. That's all from my side. We'll meet next month with new ideas, new something special for you. So thank you so much. I am Dr. Shweta Amit Bhandari and I'm loving doing all of this session. And I love today to be the part of this session and share with you all of these things. Thank you so much.